ਟੀਮਾਂ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨ ਡਗਰੂ ਤੇ ਮਾਣ ਕੋਈ ਗੱਲ ਜੀ ਦੋਵੇਂ ਟੀਮਾਂ ਸਿੱਟ ਲਾਉਣ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਗਵਾਂਢੀ ਪਿੰਡ ਹੈ ਡਗਰੂ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਮਾਣੂ ਕੇ ਗਿੱਲ ਬਹੁਤ ਤਕੜਾ ਮੈਚ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਅਗਲੀਆਂ ਟੀਮਾਂ ਆਪਣੀ ਤਿਆਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ ਬੇਟਿੰਗ ਰੂਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਣ ਮੈਚ ਜਿਹਨੇ ਦਰਸ਼ਕ ਵੀਰੋ ਖੇਡੇ ਜਾਣੇ ਹੈ ਸਾਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਟੌਪ ਦੇ ਮੈਚ ਖੇਡੇ ਜਾਣੇ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਖੇਡ ਮੇਲਿਆਂ ਦੇ ਵਧੀਆ ਖਿਡਾਰੀ ਪੁੱਜੇ ਨੇ ਉੱਥੇ ਦਰਸ਼ਕ ਵੀਰ ਸਾਡੇ ਰੂਪ ਕਿੰਗਰਾ ਜਿਹੜੇ ਸੱਜਣਾ ਨੇ ਆਪਣੇ ਸਾਥੀਆਂ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ ਕਮੇਟੀ ਨੂੰ ਬਾਈ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਮਾਇਆ ਦਿੱਤੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਸਾਡੇ ਵੱਡੇ ਭਰਾ ਸਰਦਾਰ ਜਗਰਾਜ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸੰਧੂ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ 1100 ਰੁਪਏ ਦਾ ਨਾਗ ਦਾ ਨਾਮ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ ਕਮੇਟੀ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਮੈਂ ਸਰਦਾਰ ਜਗਰਾਜ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸੰਧੂ ਦਾ ਆਪਦੇ ਬਹੁਤ ਦਿਲ ਤੋਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਸ ਕਮੇਟੀ ਨੂੰ 1100 ਰੁਪਏ ਦਾ ਨਾਗ ਦਾ ਨਾਮ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਬਾਈ ਮੰਗਲ ਸਿੰਘ ਕੱਲਾਂ ਵਾਲਾ ਉਹ ਆਪਣਾ ਨਾਗ ਦਾ ਨਾਮ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਆਣ ਕੇ ਲੈ ਜਾਏ ਜੀ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਸਿੰਘ ਜੀ ਆੜਤੀਆ ਦੌਲਤਪੁਰਾ ਉੱਚਾ ਵੱਲੋਂ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸੀ ਮੈਂ ਬਾਈ ਜਗਰਾਜ ਸਿੰਘ ਸੰਧੂ ਸਾਬਕਾ ਪੰਚਾਇਤ ਮੈਂਬਰ ਜੋ ਹੁਣ ਮੌਜੂਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜੀ ਆਇਆ ਇੱਥੇ ਆਉਣ ਤੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਬਾਈ ਜੀ 2 ਨੰਬਰ ਸਟੇਜ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਾਣੀ ਪਹੁੰਚਦਾ ਕਰ ਦਿਓ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਕਾਲੂ ਲਾ ਦੇ 5-7 ਹੋਰ ਕਿਹੜੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕੱਲ ਬਹੁਤ ਮੈਚ ਲਾਏ ਤੂੰ ਹਾਂ ਗੇਲਿਆ ਵਾਕਿਆ ਸਹੀ ਗੱਲ ਹੈ ਬਲਦੇਵ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੌਦਾ ਲੱਲਿਆਂ ਵਾਲੇ ਉਹ ਵੀ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਤੌਰ ਤੇ ਪੁੱਜੇ ਹੈ ਬਲਦੇਵ ਸਿੰਘ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸਟੇਜ ਤੇ ਪੁੱਜੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪੂਰੀ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਲਈ ਕਬੱਡੀ ਖੇਡੀ ਹੈ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਗਰੋ ਦੀ ਟੀਮ ਜਿਹੜੀ ਚੜ੍ਹਦੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਹੈ ਅਰਲੈਂਡ ਦੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਮਾਣੂ ਕੇ ਗਿੱਲ ਹੈ ਪਹਿਲੀ ਕਬੱਡੀ ਸਾਫੂ ਵਾਲੇ ਦੇ ਪਿੰਦੇ ਨੇ ਪਾਈ ਹੈ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਦੀਪਾ ਖਾਈ ਦੀ ਧਰਤੀ ਦਾ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਬਿਲਕੁਲ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਿਆਰੀ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ ਸਾਹਮਣੇ ਦੇਖਾਂਗੇ ਕਿ ਲੱਥ ਦੀ ਹੈ ਭੁੱਖ ਦੇ ਕੇ ਗੁਰਦੇ ਹੋਏ ਸਰੀਰਾਂ ਨੂੰ ਚੁੰਮਦੀ ਹੈ ਜਿੱਤ ਫਿਰ ਆੜ ਕੇ ਖੀਰਾਂ ਨੂੰ ਬੇਟ ਮਾਰਦੇ ਜਿੰਮਾਂ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਹੋਰ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੱਡੀਆਂ ਕੌਡੀ ਖੇਡਦੇ ਖੁਰਾਕਾਂ ਖਾ ਕੇ ਖੁੱਲੀਆਂ ਤੇ ਮਾਰਦੇ ਨੇ ਮੱਲਾਂ ਵੱਡੀਆਂ ਕੌਡੀ ਖੇਡਦੇ ਖੁਰਾਕਾਂ ਖਾ ਕੇ ਖੁੱਲੀਆਂ ਤੇ ਮਾਰਦੇ ਨੇ ਮੱਲਾਂ ਵੱਡੀਆਂ ਮੈਚ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਖੇਡਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਦੋਨਾਂ ਟੀਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਪ ਨੌਜਵਾਨ ਅਗਲੀ ਕਬੱਡੀ ਲਓ ਬੱਬੂ ਡਗਰੂ ਪਿੰਡ ਦਾ ਨੌਜਵਾਨ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਅਗਲੀ ਰੇਡ ਪਾਉਂਦਾ ਹੋਇਆ ਤੇ ਪੁਆਇੰਟ ਨੌਜਵਾਨ ਧਾਵੀ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਜੁੜਦਾ ਹੋਇਆ ਚੱਲ ਵੀ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਕਹਿੰਦੇ ਕੈਨੇਡਾ ਵੀ ਖੇਡਿਆ ਇੰਗਲੈਂਡ ਵੀ ਖੇਡਿਆ ਨੌਜਵਾਨ ਲਓ ਸਾਹਮਣੇ ਸਾਰੂ ਸੋ ਬਰਾੜ ਦਿੰਦਾ ਕੌਡੀ ਦੀ ਮੱਤਾ ਹੱਥ ਛੇਚ ਨਹੀਂ ਚੁਰਾਉਂਦਾ ਲੋਕੋ ਮਾਣੂ ਕੇ ਰਸੱਤਾ ਲਓ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਕਬੱਡੀ ਪਾਉਂਦਾ ਹੋਇਆ ਖੇਡ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਲਓ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਨਿਰਭੈ ਦੇ ਨਾਲ ਹੱਥ ਜੁੜੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਤੇ ਪੁਆਇੰਟ ਰੇਡਰ ਦੇ ਖੱਤ ਜੁੜਦਾ ਹੋਇਆ ਲੈ ਵੀ ਗੁਰਚਰਨ ਸਿੰਘ ਸਾਫੂ ਵਾਲਾ ਪਿੰਡ ਹੈ ਨੌਜਵਾਨ ਦਾ ਪਿੰਡਾਂ ਕਬੱਡੀ ਪਾਵੇਗਾ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਹੈਲੋ ਮਨਦੀਪ ਗੁਰਚਰਨ ਨੂੰ ਤੇ ਹੁਣ ਬਸੰਤ ਬਾਜੇ ਖਾਨੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਦੋਵਾਂ ਨੂੰ ਲਾਉਣ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਸੰਤ ਵੀ ਆ ਜੇ ਧੰਨਵਾਦ ਆ ਤੇਰਾ ਬਾਈ ਤੂੰ ਬਹੁਤ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਪਰਸੋਂ ਦੀ ਬਸੰਤ ਨੂੰ ਕੂਚ ਕਰਦੇ ਵੀਰ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਬਸੰਤ ਨੂੰ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਭੇਜ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਦੋਵੇਂ ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਬੁਲਾਰੇ ਆ ਲਓ ਆਪਾਂ ਵੱਡੇ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਕੇ ਸਮੁੱਚੀ ਪ੍ਰਬੰਧ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਪਿੰਡਾਂ ਨੌਜਵਾਨ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਨੌਜਵਾਨ ਲੱਖਾਂ ਦੇ ਪੁਆਇੰਟ ਮਾਣੂ ਕੇ ਗਿੱਲਾਂ ਵਾਲਾ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਜੋੜਦਾ ਹੋਇਆ ਚੱਲ ਵੀ ਦੀਪਾ ਸਿਆ ਪਾ ਕਬੱਡੀ ਖਾਈ ਪਿੰਡ ਦਾ ਨੌਜਵਾਨ ਦੀਪਾ ਕਬੱਡੀ ਪਾਉਂਦਾ ਹੋਇਆ ਖੇਡ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਲਓ ਸਾਹਮਣੇ ਬੰਦਾ ਹੋਇਆ ਕਿ ਕਿਤਾਬ ਤਾਂ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀ ਪਰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਔਖਾ ਏ ਮੰਜ਼ਿਲ ਵੀ ਰੱਬ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਪਰ ਖੜਨਾ ਔਖਾ ਏ ਜੋ ਧਰਤੀ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦਾ ਏ ਵਿੱਚ ਸਮਾਨ ਦੇ ਟਿਕਦਾ ਨਹੀਂ ਚਿਰ ਬਾਲਾ ਤੇ ਨਾ ਜੱਗ ਤੇ ਬਣਾਉਣਾ ਨਹੀਂ ਸਿਖਾਲਾ ਬਾਬੂ ਸਿਆ ਪਾ ਕਬੱਡੀ ਦੇ ਸਿਫਤ ਕਰੇਗਾ ਗੁਰਚਰਨ ਸਨੇਰਵੀ ਲਓ ਸਾਹਮਣੇ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਚ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਖੇਡਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਦੇ ਨਾਲ ਦਰਸ਼ਕ ਵੀਰ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਦੀ ਤਦਾਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁੱਜੇ ਨੇ ਲਾ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮਾਣੂਕੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਬੂਟੇ ਦਾ ਕਹਿੰਦੇ ਵੱਡਾ ਵੀਰ ਹੈ ਜਾਂ ਰਾਜ ਨੂੰ ਸਾਦਰਾ ਵੀਰ ਫਿਰ ਰਾਜ ਆ ਜਾ ਵੀ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀਰ ਸਿੰਘ ਵਾਲਾ ਸੋਨਾ ਭਾਜੀ ਸਾਹਮਣੇ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਬੱਡੀ ਪਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਕਬੱਡੀ ਦੇ ਖਿਡਾਰੀਆਂ ਦਾ ਵੱਖਰਾ ਹੀ ਰੋਗ ਹੁੰਦਾ ਪੱਪਾ ਭਾਰ ਤੁਰਦੇ ਨੇ ਪੱਟਾਂ ਵਿੱਚ ਜ਼ੋਰ ਹੁੰਦਾ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਗੱਲਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਵੱਡੀਆਂ ਚੁੱਕਦੇ ਨੇ ਬੋਰੀਆਂ ਤੇ ਖੇਡਦੇ ਕਬੱਡੀਆਂ ਚੁੱਕਦੇ ਨੇ ਬੋਰੀਆਂ ਤੇ ਖੇਡਦੇ ਕਬੱਡੀਆਂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਧਰਤੀ ਖੇਡ ਮੇਲਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵਿਛਣਾਈ ਹੋਈ ਹੈ ਸਾਹਮਣੇ ਦੇਖਾਂਗੇ ਕਦ
भावे मुंडे का ही छोटा है पर कम बहुत वधिया करता है। एक पासे चाइना है नाल बूटा है पर डबल टच हो चुके हैं। फरीदकोटिया कौर सिंह फैसले कर रहा है खेड मैदान की पॉइंट भावी के हिस्से है। खाई पिंड कहते मेरे भीर सामने देखो निहाल सिंह वाले दे अगले पासे वसिया पिंड है सामने खाई पिंड का दीप ते मीत दो वीर कबड्डी खेलते हैं सामने दीप दीप पैंदे हुए कबड्डी ते जगदीप सिंह नाल मिलके बूटा सिंह कोच दे फैसले कर रहे हैं कि पॉइंट भावी के हिस्से दे विच है। अगलिया टीमां वीर यार रुक दो मैं सिक्योरिटी वाले वीर पहला भी कहा भाजी इन्हों इतने डक लिया करो जी टीम का मैच हों उदो ही छड़िया करो एक पासे टीम बाहर आ जाए तो दूसरी एंटर हो जाए क्योंकि दर्शक वीर कल्ली कल्ली कबड्डी का स्वाद लै लें बेचारे बहुत दूरों दूरों पुजे अज इस कबड्डी तकन के लिए क्योंकि मैं सामने देख रहा कि खालसा ट्रांसफार्मर वाले भी पुजे हुए हैं। एक मिनट का समा नहीं हो उन्होंने को पासे डगरू का राजू है दूसरे पासे मनप्रीत सामने देखते भी चार जाफिया दे बोलिया होया धावा इस गबरू का जिथों के धनवंत की मेरे भी दुनिया भर के मशहूर ने धाविया के नाते गल होंगी है कनेडा के पक्के रहन बसरे कर गया है। लाओ देखते भी सामने पिंड की कबड्डी त्या देखते भी सामने फड़िया गुट पर लाओ देखते भी सफलता इस धावी के कदम जुमती है और पॉइंट जिहड़ा इस समय धावी के खाते भी जुड़ता है। चल भी दीप पाक फिर कबड्डी लाओ खेड मैदान दीप की पाई हुई कबड्डी है। लाओ चार जाफियां देखते भी आसान जिहा पॉइंट नौजवान अपनी टीम के खाते भी जुड़ता है पॉइंट जिहड़ा मानू के गिल की टीम के खाते भी जुड़ता है। दर्शक भीर पुजे ने एक बारी बाबा शब्द शाह वाली के नाम से जोरदार ताड़ी मार दो मेरे भी जिन्हें सारे दर्शक भीर हो एक बारी जोरदार ताड़ी मार दो क्योंकि आए साल बाबा जी की अपार कृपा है ये खेड मेला बड़िया बुलंदियों छूता जा रहा है। त्या देखते भी सामने लग गया जफा तावी गया डकिया चढ़ गया नशा जिना सब कुछ तकिया चढ़ गया नशा जिना सब कुछ तकिया। लाओ भी गुरचरण दसी करी गल इस गबरू की लाओ सामने मनप्रीत सिंह राजवान की फिर पाई हुई अगली कबड्डी है स्टेज उत्ते सदागर दे और एलास इलाके दे बहुत ही सत्कारयोग पंच ते सरपंच है। एक पासे डगरू का भोला है ते दूसरे पासे सामने मनप्रीत सिंह मैच समाप्त हो गया। केड़ी जेतू नौजवान इस खेड मैदान मानू कहती टीम जीत चुकी है जी नोट किया जाए सरदार बूटा सिंह जी गिल साहब नाल गेला पाजे इतने अपने फैसले कर रहे नाल दी नाल। आओ जी अगला मैच शुरू करो राज जी कहड़ी टीम का की दिन आना रजियाना ते पुराने वाले दियां दोनों टीमां ग्राउंड दे विच आ जाण मेरे वीर बहुत वधिया शानदार मुकाबला खेडिया जाएगा। स्टेज दे सामने जगरूप सिंह हैंडीकूट गिल गोत है सुबीर दा अपनी कला का प्रदर्शन करेगा मेरे भीर बिल्कुल जिमीदारे दे विचों है पर परमात्मा जो इंसान दे नाल कदे करोपी खेडदा जाए रब करके उस इंसान नूं पता होंदा कि उहदे विच किहड़ी घाट अज महसूस कर रहा वह इंसान किसे दा जी नहीं करता मेरे भीर मंगना बड़ा औखा पर मजबूरी बन जाती है। नौजवान गिल गोता जिमीदारे दे विचों है सिखी सरूप दे विच है जगजूत सिंह गिल अपनी कला का प्रदर्शन कर जा रहा है। दोनों टीम कितने ने मेरे भीर लव खेड मैदान रजियां ते पुराने वाले का जिहड़ा मैच खेल रहा जाना है। आओ मेरे भीर किसी भी टीम की कोई भी उड़ीक नहीं होगी दोनों टीम आ जाए मेरे भीर समा बड़ा घट है खिडारी भीर समय का तुम ध्यान रखना है क्योंकि समय समय सिर सारिया टीम अनाउंस कर रही है नाल ही मेरे भीर घड़का मलक दियां टीमां भी तैयारी फड़ लैण मलक वर्से घड़का बहुत वधिया शानदार मुकाबले खेडे जा रहे ने खेड मैदान दे विच लो कि टीम किहड़े पासे हुण जा रही है। एक पासे हुण देखा कि रज्जी वाला पिंड बिंदर सिंह का पिंड है दूसरे पासे खेड मैदान दे विच पुराने वाला पिंड गुरमीत का पिंड है। मैच बहुत तकड़ा खेड मैदान दे विच शुरू हो जा रहा है। नौजवाना पासे नोट कर ला कि चढ़ते वाले पासे रज्जी वाले दी टीम है ते दूसरे पासे आपां देखांगे पुराने वाला तरफेम सिंह खजानजी नूं बेनती कृपा करके स्टेज ते आवे तरफेम सिंह खजानजी चल भी नौजवान के लिए ताड़िया मार दो मेरे भीरा हैंडीकैप्ट जोरदार ताड़िया मार दो गिल गोता जिमीदारी के मंगना बड़ा औखा मेरे भीर बहुत बहुत धन्यवाद है।
चल भी नौजवान पहली कबड्डी बूटा नौजवान खेड मैदान रजिया ने वालों पहली कबड्डी पाउन लगा के मारे ताड़िया शेर दियो थापी ताबी चलिया कबड्डी पाउन लुको इन डकेगा हम कौन लुको ताबी चलिया कबड्डी पाउन लुको लव एक बूटा इसे नगर का एक बूटा तलबन वाला मेरे वीरे त्या देखते भी खेड मैदान पाई कबड्डी गोरे निशोरे रंग देखते भी नौजवान बद के कोशिश करता है त्या देखते हैं कि है फकर की कृपा नहीं पिंड भगते वाले से पुत बगाना खिंच के लै जाता वाले से पॉइंट जोड़ा है समय पुराने वाले की टीम का है त्या देखते भी गेजी नौजवान की कबड्डी है गायकी के भी वाला मान प्राप्त कर गया नौजवान सामने कपूरे पिंड है जदी इस नौजवान का खेड मैदान गेजी की पाई कबड्डी चार या फिर रजियानी की टीम के ने त्या देखते नौजवान सामने बढ़ के कोशिश करता है पर फैसला जोड़ा बूटा सिंह कोच ने करना मेरे वीर मनना पवेगा पॉइंट जोड़ा ताबी का है बोलना नहीं मेरे वीर पॉइंट जोड़ा ताबी का टीम का है। हाँ जी लो सामने निके की पाई हुई कबड्डी खेड मैदान के विच है एक पास गुरमीत सिंह लंबे कदा लाहा लवेगा कौन लत्ती बढ़ता है केड़ा पूरे होके टाइम करावेगा इत समय की गल होनी है गुरप्रीत सिंह जी लो सामने खेड मैदान प्रीतम सिंह सरदार की कबड्डी है कि तवी ते बैठे देगी उपले आरिया दे चीरे काश कितों वो वापस आ जाण मेरी कौम दे हीरे बंदा बहादुर अमर सिंह कीता जिसकी वफादारी ने सिंह मरनो मूल नहीं डरते जेड़े अत दे शिकारी ने हिका तार के खड़ते जेड़े जाफी चोटी दे खड़ारी ने सामने सोने दी पाई हुई कबड्डी है दूसरे पासे चार जाफी है आ सामने गुरमीत सिंह खेड मैदान दे विच ला लत सामने हुण समा कराउण दी कोशिश करदा होया खेड मैदान दे विच कि शरीर उत्ते मान होवे सार जिन्नी जान होवे चूंडी जावे ना शरीर उत्ते बड़ी मित्रो फिर खेडी जाती है मैदान च कबड्डी मित्रो फिर खेडी जाती है मैदान च कबड्डी मित्रो सरगसी दा जरनैल सिंह दा पुत है अंग्रेज सिंह गेजी पूरे पिंड दा पॉइंट लैके वापस मुड़दा होया कबड्डी निक्के दी है कल राज करनगे इस नौजवान दे लई लाओ खेड मैदान दे विच देखदे भी इस समय निक्का नौजवान कबड्डी फले है भैया ना मेरे वीर ना कुर्सियां दे ना खड़ो यार ए वीरे टुट जाणगे यार दी साइडां दे होके खड़ जाणे आ हाँ जी मेरे वीर कुर्सिया के उपर नहीं खड़ना मेरे वीर प्यार अनाउंस किया जाता है क्योंकि जुर्माना सारा कमेटी बह जाना जी कुर्सी टुट गई चल भी प्रीतम सिंह नौजवान पा कबड्डी सिंह सरदार की कबड्डी है कि दसवें गुरु ने वार के पिता अपना लाज रख ली हिंदुस्तानिया की पहले करनी पैनी है कुर्सियां तो तारने पैने नहीं होनी उतरना ए भाई इन्नी जी ड्यूटी सिक्योरिटी करनी है ना वेलो ग्राउंड दे विच चिड़ी नहीं फरकन दिंदा जिन्ना चिर दी जिम्मेवारी है धन्यवाद करदे सिक्योरिटी गार्ड बहुत ही सत्कार जो है धर्म सिंह जी है उन्होंने भाई साहब मीता जी मडीला जो सा जुड़े हुए ने नेटते कहते भी मुबारकबाद दे रहे कहते भी बड़ा स्वाद आ रहा अच्छ सुंदर सिंह वाले दे खेड़ मेले का मीता जी दस रहे ने हर बड़े मार पंजाबी मां बोलन तो खुश होके पांच पांच सौ रुपए दे कर रहे ने दूसरे पासे अंग्रेज की कबड्डी है कि अपना आप मार के सब कुछ पाया जाता है दिन रात ना देख शरीर सोड़िया कमाया जाता है कि एहो जे जवान किते किते लभदे कि मोड़ा उत्ते खड़ के नहीं बीजे लगदे भी मोड़ा उत्ते खड़ के नहीं बीजे लगदे गुरदेव सिंह सामने मुंडे दा कद भावे छोटा है पर कम बहुत वड्डे करदा है एक पासे पुराने वाली है दूसरे पासे खेड़ मैदान दे विच निक्के दी पैंदी होई कबड्डी है कि जोर ते जवानी यार उबरां दी गेड इहदे विच हुंदे कहंदे सन वाले भेड़ कि जोर ते जवानी यार उबरां दी खेड गल कर भी भलवाना प्रीतम दी खेड मैदान दे विच अगला मैच कटका ते मलक ने खेडना खेड मैदान दे विच प्रीतम दी कबड्डी है नाल ही साडे धर्म सिंह जी गिल साहब ते सरदार जगतार सिंह जी बड़ा धन्नवाद करदे है उहनां दे घर दे फुरजां ते मीता साडा भी मंडीला दे विच बैठा है समय इहनां मैचां दा आनंद माणदा है लो प्रीतम दी कबड्डी ते माइक तों अनाउंस करो जी जो गलबात हो रही है भाई जी असीं इह मैच तों बाद विच टाइयां कढ़न जा रहे हां खिलाड़ी जिन्ने भी है खिलाड़ी आके वेख सकता है फिर कोई खिलाड़ी ना कहे भी साडी गलत टाई कड्डी है धन्यवाद करदे भाई ठीक है गुरवेल सिंह जी अपनियां जिम्मेवारियां आपा खिलाड़ियों एक बारी दस दिता भी हरेक खिलाड़ी आके देख सकता जेतू टीमां नूं बेनती कीती गई है
कि सामने एंट्री करते सर बूटा सिंह जी गिल साहब जो प्रेजिडेंट ने अपने साथियों मिलकर टाइया कर रहे हैं क्योंकि साढ़े ते पिंड की टीम ही है नहीं ना इतने कोई हेरा फेरी है इतने सच्चे पातशाह की कृपा है इस नगर के उत्ते सामने अंग्रेज सिंह कहते भी 2011 के कनेडा भी खेडिया यूरोप के होर देशों के वड्डा मान हासिल किया है इस नौजवान ने कबड्डी के नाल नाल सामने पाई हुई कबड्डी कि जिन्हों साइकिल नहीं सी नसीब गरीबी दूर नहीं तरसेम सिंह जी गोरा भीर याद कर रहे हैं गुरप्रीत गोरा जी लव प्रीतम नौजवान है समय पॉइंट लेके वापस परतदा है चल भी नौजवान सोनू पाक बड़ी लव एक सोनू जंप के नाम के दुआबे का मशहूर एरिया मेरे भी ब्रह्मपाल का सोनू जंप है लव ये नौजवान रजी आने नौजवान खेड मैदान कबड्डी पा रहा है त्या देखते भी सामने नौजवान टक्कर की गल करता उड़ती हुई दूर दर्शक जो ताड़ी तुहाड़ी होगी आ देखते खेड मैदान भरी हुई बगल लाया होया रोपड़ी ताला त्या देखते भी जोर बड़ा बेशर्म होता है कि अपनी कहानी आप रज जाता है कौर सिंह जी मचाकी वाले दसते ने पॉइंट जिहड़ा पुराने वाले की टीम का है पॉइंट जिहड़ा पुराने वाले का इस मैच दे विचों बूटा सिंह जी प्रधान साहब गिल साहब नोट करियो संधू साहब नोट कर लियो पुराने वाला जित गए हाँ जी आओ भी अगला मैच जिहड़ा मलक दे कड़का दोनों टीम आ जाए मेरे वीर मलक वर्से कड़का बहुत सोने शानदार मुकाबले खेले जा रहे हैं बहुत बहुत धन्यवाद करते जिन्हें भी मान योग सत्कार योग महान शख्सियत विराजमान ने बहुत बहुत धन्यवाद है मेरे वीर लव खेड वाला हलका दे एमएलए साहब श्रोमणी अकाली दल जिंदू सिंह एमएलए हलका साढ़े दरम्यान पहुंच जोगिंदर सिंह जिंदू जी साढ़े दरम्यान पहुंच रहे हैं श्रोमणी अकाली दल जिला प्रधान मोगा तीर सिंह माला जी उन्होंने पिंड सदा सिंह वाले आने टूरनामेंट कमेटी ग्राम पंचायत जियो आया कहती है चलो जी बहुत धन्यवाद साढ़े लखवीर जी पुजे हुए धन्यवाद करते अपने बीपीओ ने मैच एक पास गेलिया देख लै खेड मैदान माझे ते मालवे का मैच मित्रों फस गई कुंडिया बाहर बैठे दर्शक भी गल्लां करदे चंगियां कि अपने जिहड़े एमएलए साहब ते होर लीडर साहबान उन्होंने स्टेज ते पहुंचना है जिहड़े आ मेरे वीर मगर कुर्सियां दी लोड़ है 10 क कुर्सियां आपदी जिम्मेवारी समझदे होए आपां वेलियां कर देणियां जदों स्टेज दे उत्ते एमएलए साहब पहुंचण आपदा फर्ज समझदे होए 10-12 कुर्सियां स्टेज ते वेलियां करनियां अपनी जिम्मेवारी बनदी है बाई जी इह उस तों बाद फिर तुसीं हेलो बाई जी असीं तीजे राउंड दीआं टाइयां कढ चुके आं गालब ते पगेला भागपुर पगड़ा सारिया टीमां नोट कर लैन गालब ते पगेला कपड़े उतार के खेड मैदान अंदर आ जाना गगड़ा भलूरा काला ते जेतू पुराने वाला ते मानू के ए भाई जी सारिया टीम आवे भाई जी सैट हो के ग्राउंड दे विच आ जान ठीक है गेला जी इन्हां दीआं लिस्टां भेजो जल्दी तो जल्दी अगले मुकाबले दीआं टीमां तैयारी खिंच लैण लाल चढ़ते वाले पासे घड़के दी टीम है श्री तरन तारण साहब जिला है हरीके तो 15 किलोमीटर अगे पिंड बिल्कुल दरिया से बसया होया लाल सामने खेड मैदान पाई हुई कबड्डी खेड मैदान गभरू हरजोत सामने खेड मैदान कबड्डी पा रहा है दूसरे पासे जगरावा के लागे बसया पिंड मालक मेरे भीर खेड मैदान कौर सिंह जी मचाकी पिंड वाले कर रहे लैफ्ट लै जी भाई लैफ्ट अपनी उधर ਬਾਈ ਜੀ ਜਿੰਦ ਵੀ ਸਲਿਆਣੀ ਵਾਲਾ ਬਹੁਤ ਪੁਰਾਣਾ ਰੈਫਰੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸਵਾਵਾ ਨਿਭਾਉਂਦਾ ਹੈ ਵੀਰ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਸਾਡੇ ਇਸ ਖੇਡ ਮੇਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ
अज पिंड सद्दा सिंह वाला दे विच जो टूरनामेंट हो रहे हैं पिंड सद्दा सिंह वाला दी स्टेज दे उत्ते सरदार हरजिंदर सिंह जी जिंदो एमएलए हलका फोजपुर देहाती जथेदार तीर्थ सिंह जी माला प्रधान श्रोमणी अकाली दल बादल जिला मोगा सरदार बूटा सिंह जी गैला दौलतपुरा उच्चा जिला परिषद मैंबर उन्होंने नाल आई हुई अकाली दल की होर सारी लीडरशिप आरतिया साहबान मैं सारी ही लीडरशिप पिंड सद्दा सिंह वाला विखे पहुंचते जियो आखदा इन्हां लीडरां दा बहुत बहुत धन्यवाद किया जाता है जी आया नो जी आया नो जी आया नो। हेलो भाई यार पानी पिया दो इत्थे राज जेड़ी टीम भाई जीती ओ दूजी टीम दे नाल सेट कर दी ठीक है जी ठीक है गेला जी गल उत्ते बघेले वाला जल्दी तो जल्दी खेड मैदान दे विच आ जाण अपने मुकाबलियां दे लई गल बरसे बघेले वाला गगड़े ने भलूर दे नाल खेडना है पुराने वाले ने मानू के गिल्लां दे नाल खेडना है कल कला ने जेतू टीम दे नाल खेडना है एक पासे मालक दी धरती दा हैप्पी मेरे वीरो ते दूसरे पासे खान कहंदे भी कड़के दी धरती दा जिथों दा बाबा बड़ा मशहूर है सामने खेड मैदान दे विच जसवंत सिंह जस्सी हेर पिंड वाला खेड मैदान दे विच कबड्डी पाउण दे लई वधिया होया है एक पासे कुलदीप सिंह फौजी कड़के पिंड दा है नाल निक्का मेरे वीरो सामने दलबीर चार जाफी खेड मैदान विच पूरी कोशिश करते हुए दूसरे पासे मंच दे उत्ते बहुत ही सत्कारयोग शख्सियत सरदार जोगिंदर सिंह जी जिंदू एमएलए साहब उन्हां दे नाल जथेदार तीर्थ सिंह जी माला जो जिला मोगा दे श्रोमणी अकाली दल दे प्रधान साहब है नाल सरदार बूटा सिंह जी गिल साहब कौमी मीत प्रधान ने साडे दौलतपुरे वाले जिला परिषद मैंबर है होर इलाके दे पंच सरपंच जिन्ने पुजे है सब दा आपां विशेष धन्नवाद करांगे पूरी टूरनामेंट कमेटी वल्लों। लाओ सपने खेड मैदान दे विच पाई हुई कबड्डी है नाल साडे विच इकबाल हेर जी इकबाल मुसाफर जी मलकीत सिंह जी मल्ली ड्रोली भाई वाले पुजे है उहनां दा भी आपां विशेष धन्नवाद करांगे इत्थे पुजण ते नाल ही साडे वीर जीत ते मीता मडीला विच बैठे ने 11000 रुपए दा वड्डा योगदान है सो भी नेट दे जरिए जुड़े ने बहुत बहुत धन्यवाद कर देना सत्कारयोग वीरां दा। लाओ खेड मैदान दे विच इस समय जग्गे दी पाई हुई कबड्डी है नाल ही दिलबाग सिंह बागा साडा वीर लौंगो दे भी आ पुजिया कनेडा खेडिया है साडे पिंड दे विच खेड के नौजवान नूं वड्डा मान प्राप्त होया सवीर नूं जी आखदे है इस खिडारी दे नाल शेरा राऊवाल पिंड है मेरे वीरो जिला लुधियाना दा। लाओ देखते हैं भी शेरे नौजवान ने कबड्डी पा दी है चार जाफी कटके दी टीम ने बिल्कुल दरिया के कंढे ते बसिया नगर आ मेरे वीरो लाओ कीपे वर्गे नौजवान त्यां देखते हैं भी बूटा सिंह कोई दसते नहीं भी पॉइंट जिहड़ा धाबी के खाते भी जुड़ता है चल भी पप्पू नौजवाना पा कबड्डी लाओ खेड मैदान ते जी पप्पू की पाई हुई कबड्डी है लाओ चार जाफिया से बोलिया होया धावा इस गभरू का के वास्ते रहन पंजाबी वीरे करते रहन कबड्डी नूं प्यार लोको मुल पैदा रहो इन्हां खिडारियां दा ते खेडदे रहन समुद्रा दे पार लोको वास्ते रहन पंजाबी वीरे ते करते रहन कबड्डी नूं प्यार लोको नाल ही जीत मडीला ते मीता मडीला साडे वीर इस नगर दे सत्कारयोग मैचां नूं तक रहे ने बहुत बहुत धन्नवाद है नाल ही साडे धर्म सिंह जी गिल साहब 500 रुपए दा मान प्यार भेजिया दोनां कमेंटरां दे लई बहुत बहुत धन्नवाद है। लाओ खेड मैदान दे विच इस समय मलक वल्लों पाई हुई कबड्डी है आ कीपा देखदे भी घटके वाला पर आओ जगदीप सिंह हरी के कलां वाला दसदा है भी पॉइंट जिहड़ा धावी दे खांत भी जुड़दा है पॉइंट जिहड़ा धावी दा है कालप दे बघेले दीआं टीमां बिना किसे देरी तो मेरे वीर खेड मैदान दे विच आ जाण गालप वर्स बघेला चल भी गुरजत सिंह करी गल इस कबर जल्दी तो जल्दी खेड मैदान दे विच अगले मुकाबले दे लई गालप ते बघेले वाला एक पासे जस्से दी पाई हुई कबड्डी चोला साहब दी धरती दा सामने खेड मैदान दे विच पाउंदा होया कबड्डी इथों दे सुखवर दी गल है इथों दे अरश दी वड्डी देण है मां खेड कबड्डी नूं पॉइंट धामी दे हिस्से दे विच है। हां जी भाजी
एक गबरू ने जेड़ा हुण जफा लाउण लगा ही सुखमणा ले चोले नूं इहने इक जफा लाया हैगा बाई जी किशनपुरे दी धरती ते सुखमण वाले चोले नूं जी हां जी हां जी हुण ते सुखमण वाला चोला ही बणेगा क्योंकि लिया क्योंकि गगन जेड़ा खेड मैदान दे विच मालिक वाला पॉइंट लैके वापस मुड़ गया है हिंदे मालिक वाले ने पिछले साल किशनपुरे दे कबड्डी दे महाकुंभ ते सुखमण चोले वाले नूं 12,000 रुपए दा जफा लाके बल्ले बल्ले कराई है वह भी मुंडा पूजिया होया जे विशेष तौर ते आपां धन्नवाद करांगे किहड़ी टीम धर्मसिया जेतू आ खेड मैदान दे विच इस मुकाबले ते मालिक दी टीम गेलिया जेतू नोट कर लो मालक ठीक है जी ठीक है अगली भाई जी कल कला दे मालक एक खीरला मैच होगा तीजे राउंड दा आओ जी खेड मैदान दे विच जल्दी तो जल्दी टीमां नूं बेनती करांगा गल्ब ते बघेले वाला कित्थे ने टीमां आ भी गुरी गल्ब पिंड वालिया राजवाना खेड मैदान दे विच बघेले वाले दे नार सिंह नूं बेनती करांगा जिस टीम दे विच इंदगढ़ दी धरती दा प्रतीक ठीक है जी बूटा सिंह जी धन्नवाद साढ़े पंद्रह सोलह दोनों टीमां किथे ने गल्ब ते बघेला मेरे वीर ग्राउंड दे विच आउण गल्ब वर्सेस बघेला गल्ब आ गए ने बघेले की टीम भी ग्राउंड के बीच आ जाओ मेरे वीर सो बहुत बहुत धन्यवाद करते साडे बहुत ही सत्कारयोग ने चेयरमैन साहब हरबंस सिंह जी धालीवाल साडे सरपंच साहब बूटा सिंह जी प्रधान साहब रोशन सिंह जी हरदयाल सिंह जी साडे सत्कारयोग महान शख्सियतां सारिया का बहुत बहुत धन्यवाद है मखण सिंह जी साडे मीत प्रधान अरतरसेम सिंह जी साडे खजांची साहबान हाँ जी साढ़े बारह तेरह का पैंट होगा बाई जी ठीक है खाली कोई नहीं गेला से अज बोल लिया जिदा बोलिया जाता यह गुरमेल गेला पंजाब का कोई योजा मेला नहीं जिरा नहीं देख जाता बहुत इस नौजवान नॉलेज है कबड्डी के बारे नाल साडे विच विशेष तौर पर श्री जोगिंद्रपाल जी जैन MLA हलका मोगा उन्होंने PA साहब विशेष तौर पर पुजे है उन्हों का भी आप विशेष धन्यवाद करांगे एक पास और देखांगे बघेले वाला तो दूसरे पास गल्ब सियासत दे विच वड्डा नाम है गुरचरण सिंह जी गल्ब उन्हां दा एक पास उन्हां दी टीम है तो दूसरे पास बघेले वाला पिंड है कौर सिंह जी मैच शुरू करा दिओ खेड मैदान दे विच गगड़ा वर्से पलूर दीआं टीमां भी वेट ग्रुप दे विच आ जाण हुण किसे टीम दी कोई भी उड़ीक नहीं होवेगी ए मेरे वीर नोट कर लिओ आ जिहड़ा मैच सा रोक रोक के देखण योगां मेरे वीर गेले वीर हुण जिहड़ियां कीमती जिम्मेवारियां दी जिहड़ी अनाउंसमेंट करनी हुण प्लीज मेरे वीर आ मैच बड़े तगड़े ने क्योंकि आ दोनों टीमां दा जिहड़ा मैच बड़ा तगड़ा देखण योगां गगड़ा ते भलूर दीआं टीमां दी तैयारी फड़ लैण मेरे वीर वेलकम साउंड सर्विस बैटरी चेंज कर दिओ स्कॉडलेस दी बहुत बहुत धन्नवाद होवेगा गगड़ा दे भलूर भी तैयारी फड़ लैन पुराने वाला दे मानू के गिल कल कलां दे मलक हां जी पवा दिया करो कौटियां भाई पवा दिया करो छेती बिल्कुल मैच शुरू हो जा रहा गेला साहब ते स्टेज ते सरदार बूटा सिंह जी मैनूं पता कौमी मीत प्रधान ने कुछ कहण जा रहे ने आए हुए चीफ गेस्ट दा वेलकम कहणगे सरदार बूटा सिंह जी मैंबर जिला परिषद आओ जी धन्नवाद करांगे माइक मैं बूटा सिंह नूं देवांगा धन्नवाद जी हेलो बहुत ही सत्कारत नगर नगर सदा सिंह वाला विखे 11वें शानदार टूरनामेंट ते विशेष करके पहुंचे साढ़े जिले के जिला श्रोमणी अकाली दल के प्रधान सरदार तीर सिंह जी माला साहब फिरोजपुर छौणी तो MLA सरदार जोगिंद्र सिंह जी साडे हलके दे विधायक श्री जोगिंद्रपाल जी जैन उन्हां दी तरफों उन्हां दे PA दविंदर सिंह जी तवाड़ी गुरप्रीत सिंह साडे तलवंडी तो म्यूनसिपल कमेटी के प्रधान सरदार तरसेम सिंह जी मल्ला सरदार बूटा सिंह जी सतकेवाला लखवीर सिंह जी झोक दविंदर सिंह जी ब्लाक समिति मैंबर होर बहुत सारे श्रोमणी अकाली दल के आगू साहबान और हलके तो आए वक् वक् पिंडा तो आए पांच सरपंच खास करके दर्शक वीरो खिडारी वीरो सारा फतेह अर्ज करदा वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह।
मैं सब तो पहला बहुत बहुत वधाइया दिना इस कमेटी नू, इस पंचायत नू, इस नगर नू जिन्होंने बहुत ही वधिया उपराला करके टूरनामेंट करवाया। ये 11वां टूरनामेंट करवाया, ये सानू बहुत ज्यादा जरूरत है इस चीज़ की कि साड़ी जवानी नू, साड़े नौजवानों नू इस पासे ला के असी एक चंगा मार्ग दे सकीए नौजवानों नू। इस करके वधाई का पात्र आ नगर जिथे खेडों के विच होर समाजिक धार्मिक कामों के विच अगवाई करता नगर, उत्थे राजनीतिक तौर पर भी श्रोमणी अकाली दल का बहुत ही सत्कारत नगर है। जदों बाई इलैक्शन होए सी सरदार जोगिंदर सिंह जी विशेष करके इंचार्ज सन इस नगर दे, उस माण ते आस दे नाल ही नगर जाए ने। साडे जिला प्रधान साहब का तो अपना ही नगर है, इस करके सारिआं नूं मैं जीओ आया कहिंदा इस नगर की तरफों। और मैं बेनती भी करूँगा माला साहब नू कि इस नगर नू वध तो वध ग्रांट, वध तो वध सहायता दित्ती जावे, क्योंकि बीबी परमजीत कौर जी गोलिशन MP साहब उन्होंने आना सी। गिदड़वाहा हलका बहुत लंबा हलका फरीदकोट, उधर संघ दर्शन चल रहे ने। जैन साहब नू भी कोई जरूरी काम पै गया परिवारक का, इस करके अमृतसर साहब गए ने। उन्हां सारयां दी तरफों उन्होंने माला साहब नू कहा, मैं माला साहब नू बेनती करूँगा कि वध तो वध सहायता, वध तो वध ग्रांट इस नगर वास्ते दे के जाण, तां कि ये जिहड़ियां खेडां ने ये हमेशा ये चलदियां रहन, साडे नगरां दा सत्कार वधदा रहे। सरदार सुखबीर सिंह बादल जी का यह सुपना बहुत वड्डे वड्डे उन्होंने कप करा के ये दस दिता कि उन्होंने किन्ने हरमन प्यारता इस कबड्डी नाल नौजवानों के नाल। सो दुबारा जदों 3 तरीक नूं प्रधान बने तो उन्होंने ऐलान किया कि पंजाब दे विचों बिल्कुल नशा बंद किया जाऊगा। और इस करके तुहानू सारयां नू यह बेनती भी आ कि तुहाडे सहयोग दे नाल तुहाडे नाल सब कुछ हो सकता है। आपां इह पन्न करके जाइए पवित्र थां ते कि आपां नशे नू बिल्कुल विकण नहीं देना और बिल्कुल यूज नहीं करना घरां दे विच, नौजवानों नू इत्थों हटा के आपां खेडां वल लाइए, इस पासे वल लाइए, तां कि अपना जिहड़ा पवित्र इतिहास आ उहनू बरकरार रख सकीए। अज बहुत ही पवित्र होर दिहाड़ा कि गुरु नानक पातशाही दा पातशाही दा पहली दा अज विआह दिवस चल रिहा, इस करके इहो जिहे पवित्र दिहाड़े ते आपां नू पारण करके जाना चाहिए कि आप नशियां तो संकोच करके योजना खेडां वाल सारे नगर वो वधीए। जिहड़े नगर योजा कार्य करते हैं हमेशा मंजिलां मारते हैं, वो लोग जिहड़े अगवाई करते हैं समाज उन्होंने सत्कार करता। सो हुण मैं बेनती करा कि साडे विच विशेष करके पहुंचे हलका फिरोजपुर छौणी तो विधायक सरदार जोगिंदर सिंह जी, वह भी अपने दो शब्द कहण। सरदार जोगिंदर सिंह जी MLA हलका फिरोजपुर छौणी। हेलो प्रधान जी, एक मिनट जी भाई, टीम इधरों लॉन्स मारियां या करला कर जाना। हाँ जी, धन्यवाद करदा समुची श्रोमणी अकाली दल दी इस पिंड दी टीम दा, इस क्लब का, समुची पंचायत का, कि जिन्होंने इत्थे बुला के मान बख्शिया। मैं सारे नगर निवासियों का बहुत बहुत धन्यवाद करता कि बाई इलैक्शन दे विच मौका मिलिया सी इस पिंड दे विच आन दा, ते बहुत धन्यवाद करते हैं इस नगर निवासियों का, समुची टीम का, कि बड़ा दिल दे नाल इन्होंने मेहनत दे नाल श्रोमणी अकाली दल दी साथ दिता और इस पिंड दे विचों 500 तों उत्ते वोटां वधा के श्रोमणी अकाली दल दे जोगिंदर पाल जैन जी नूं जिता के भेजा। 15-20 दिन जिहड़े रहे इत्थे, इह जिहड़ी समुची टीम सी इन्हां नाल बहुत ज्यादा प्यार पै गया, ते मैं धन्नवाद करदा इन्हां दा कि जिन्हां ने इत्थे बुला के मान बख्शिया। असीं हमेशा इस नगर दे नाल जुड़े रहांगे, इन्नियां ही बेनतियां करदा, धन्नवाद करदा। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतह। गगड़ा ते भलूर ग्राउंड दे विच आउण जी।
बेनती कर दूंगा भी दो मिनट वास्ते सिर्फ माला साहब ने लेने मैच बंद किया जाए दो मिनट वास्ते हम मैं बेनती करूंगा साडे जिले के प्रधान श्रोमणी अकाली दल के सरदार तीर सिंह जी माला वो अपने विचार रख माला साहब बाबा शाब्द शाह वली जी की याद में ग्यारहवां टूरनामेंट जिहड़ा करवाया जा रहा है मेरे बहुत ही आदर ते सत्कारयोग फिरोजपुर देहाती दे एमएलए सरदार जोगिंदर सिंह जी जिंदू साहब मेरे बहुत ही आदर ते सत्कारयोग मेरे वड्डे वीर मल्ला जी प्रधान म्यूनसिपैलिटी तलवंडी भाई मेरे बहुत ही आदर ते सत्कारयोग इस हल्के के जिला परिषद के मैंबर सरदार बूटा सिंह दौलतपुरा साहब इस नगर के सरपंच साहब सरदार हरबंस सिंह जी धालीवाल साहब पूरी नगर पंचायत सारी टूरनामेंट कमेटी मेरे सामने देख रहे दर्शक वीर खिलाड़ी वीर गज के फतेह बुलाओ वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह लख खुशियां पातशाहियां जे सतगुर नजर करे सच्चे पातशाह ने बड़ी पार कृपा की इस नगर ते क्योंकि जड़े टूरनामेंट पिंडां दे विच करवाए जांदे आ इस करके करवाए जांदे कि अज दी जड़ी नौजवानी है नशियां दे विच गर्क हुंदी जा रही है अपने कोल इक्को ही तरीका नशियां तों दूर करन दा नौजवानी नूं कि खेडां वाले पासे मोड़िया जावे मैं पार्टी दे प्रधान सरदार सुखबीर सिंह जी बादल दा पंजाब दे डिप्टी मुख्यमंत्री दा धन्नवाद करदा कि जिन्हां ने कबड्डिया की कबड्डी करोड़ों की कबड्डी बना दिता देशों विदेशों में दस दिता कि मां खेड कबड्डी जी पंजाब की कनेडा विच अमेरिका विच खेडी जा रही है बाहरों किनियां टीमां आउंदियां जिहड़े कप कराए जाते हैं उहदे नाल ड्रग टैसट भी हुंदा ते खिलाड़ियों नूं उत्साह भी मिलता मैं बहुता थोड़ा लंबा समा नहीं लैना मैं श्री जोगिंदरपाल जी जैन एमएलए हलका मोगा जिन्हां नूं आपां बहुत वड्डियां वोटां दे नाल इत्थों जिता के भेजा सी मैं उन्हां दी भी हाजरी लवाउणा क्योंकि वह किसी जरूरी रजेवें कारण इत्थे आ नहीं सके उन्होंने दास नूं हुक्म कीता कि तुसीं पार्टी वल्लों जाणा इस करके मैं उन्हां दी हाजरी लवाउणा मैं श्री जोगिंदरपाल जी जैन एमएलए साहब वल्लों अते पंजाब सरकार वल्लों इस स्टेडियम वास्ते 5 लाख रुपया जिहड़ा अनाउंस करके जा रहा जिहड़ा तुहानूं जल्दी तो जल्दी चैक आ जिहड़ा भेज दिता जाऊगा मैं बहुता समां तुहाडा लैंदा होया खिमां दा जाजकां वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह बोले सोरहाल श्री श्रोमणी अकाली दल श्रोमणी अकाली दल सरदार तीर सिंह जी माला सरदार हरजिंदर सिंह जी एमएलए सुखबीर सिंह जी बादल वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह मैच शुरू करा दिता जाए प्रबंधक बेनती है द्वारा फिर तुहाडा दर्शक वीरां दा खास करके धन्नवाद क्योंकि टूरनामेंट दे नाल नाल राजनीतिक बहुत गूढ़े संबंध हुंदे आ नगरां दे जिथे राजनीतिक लीडर आउंदे आ उस पिंडां दे विकास हुंदे ने इस करके राजनीतिक आगू पहुंचे होए ने उहनां दा धन्नवाद करदे आ कि उहनां ने खुले दिलों जो एम एल ए साहब की तरफों और बीबी परमजीत कौर जी गुलशन उन्होंने तरफों आपां नूं लाण कीता इस करके इन्हां दा नगर दे वल्लों तुहाडियां सारिया दर्शक वीरां वल्लों मैं धन्नवाद करदा और मैं इस नगर नूं होर विश्वास दिवां कि जिला परिषद राहीं जो भी मेरे जो हिस्से च जिम्मेवारी आऊगी जां खेडां वास्ते खर्चा आऊगा ग्रांट आऊगी नगर नूं वध तों वध मैं आपदी तरफों भी लिया के देऊंगा इन्हां शब्दां दे नाल तुहाडा धन्नवाद करदा फतेह बुलाउणा वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह दोनों टीमों बूटा सिंह जी लाइन अप किया जाए खेड मैदान के मैं बेनती करांगा गुरजीत सिंह जी हुण मैं रैफरी वीरां नूं बेनती करूंगा कि दोनों टीमों एक लाइनों के खड़े कर लो क्योंकि पिछे कुछ रजेवे होने के कारण एम एल ए साहब ने अते जहेदार साहब ने जल्दी वापस जाना इन्हों दी ड्यूटियां होर पिंडां विच लगियां होंदियां इस करके इन्हां दोनों टीमों की जिहड़ी जान पहचान है वो अपने एम एल ए साहब अते जिला प्रधान साहब के नाल करवाई जानी है दोनों टीमों मर्जी लाइनों में खड़े कर लो अते जान पहचान है जिहड़ी दोनों लीडरां नाल करवाई जावे आओ जी गुरदेव सिंह जी तुसी भी आ जाओ तो दोनों टीमां लाइन अपने खेड मैदान दे विच दोनों टीमों के नाल जान पहचान करने के लिए
ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਨਗਰ ਨਿਵਾਸੀ ਗ੍ਰਾਮ ਪੰਚਾਇਤ ਕਲੱਬ ਸਾਡੇ ਸਿਮਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਭੋਲਾ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਸਰਪੰਚ ਸਾਹਿਬ ਸਰਦਾਰ ਹਰਬੰਸ ਸਿੰਘ ਜੀ ਚੇਅਰਮੈਨ ਸਾਹਿਬ ਆਪਣੇ ਆਏ ਹੋਏ ਅੱਜ ਦੇ ਚੀਫ ਗੈਸਟਾਂ ਨੂੰ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋਨਾਂ ਟੀਮਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਣ ਪਹਿਚਾਣ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਔਰ ਜਿੰਨੀ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲ ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਹੋਈ ਹੈ ਪੰਚ ਸਰਪੰਚ ਸੋ ਸਭ ਦਾ ਆਪਾਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਾਂਗੇ ਸਰਦਾਰ ਬੂਟਾ ਸਿੰਘ ਜੀ ਗਿੱਲ ਸਾਹਿਬ ਜੋ ਇਸ ਕਲੱਬ ਦੇ ਪ੍ਰੈਜੀਡੈਂਟ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਆਏ ਹੋਏ ਸਭ ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਧੰਨਵਾਦ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਵੈਲਕਮ ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸਭ ਦਾ ਸੋ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਤੌਰ ਤੇ ਦੋਨਾਂ ਟੀਮਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਦੇ ਵੀ ਨਾ ਭੁੱਲਣ ਵਾਲੀਆਂ ਉਹ ਭੁੱਲ ਯਾਦਾਂ ਕੈਮਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੰਦ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਪੰਜਾਬ ਲਾਏ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਇਸ ਕਬੱਡੀ ਦੇ ਮਹਾਂਕੁੰਭ ਨੂੰ ਤੱਕ ਰਹੀ ਹੈ ਆਪਾਂ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਾਂਗੇ ਸਰਦਾਰ ਜੋਗਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜੋ MLA ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਜਥੇਦਾਰ ਤੀਰਥ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮੱਲਾ ਜਿਹਨਾਂ ਦਾ ਸਿਆਸਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਨਾਮ ਹੈ ਆਪਾਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਾਂਗੇ ਦੋਨੋਂ ਟੀਮਾਂ ਅਗਲੇ ਪਾਸੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਬੈਠ ਜਾਣ ਬੜਾ ਜਿਹੜਾ ਟਫ ਮੈਚ ਖੇਡਿਆ ਜਾਣਾ ਹੈ ਦੋਨੋਂ ਟੀਮਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਭਾਗਪੁਰ ਗਗੜੀ ਦੀ ਟੀਮ ਹੈ ਔਰ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਭਲੂਰ ਦੀ ਟੀਮ ਹੈ ਭਲੂਰ ਵਾਲੇ ਮੇਜਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਵੱਡੇ ਪ੍ਰਮੋਟਰ ਹੈ ਮੇਰੇ ਵੀਰਿਓ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਸ਼ਕੂਰ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੇ 17 ਤੇ 18 ਦੀ ਡੇਟ ਹੈ 18 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਅਕੈਡਮੀਆਂ ਦੇ ਮੈਚ ਜਿਹੜੇ ਹੋਣੇ ਆ ਤੇ ਭਲੂਰ ਵਾਲੇ ਮੇਜਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਬੁਲਟ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਦੇਣਾ ਹੈ ਉਸ ਪਿੰਡ ਦੇ ਖਿਡਾਰੀ ਨੂੰ ਸੋ MLA ਸਾਹਿਬ ਸਰਦਾਰ ਤੀਰਥ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਾਲਾ ਸਾਹਿਬ ਜੋ ਪ੍ਰਧਾਨ ਨੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਮੋਗੇ ਦੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਾਡੀ ਮਿੱਤਰ ਮੰਡਲੀ ਸਮੁੱਚੀ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਹੈ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕਵੇਲਾ ਨਾ ਹੋ ਜਾਏ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਬਿਲਕੁਲ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਚ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੇ ਜਾਣ ਤੇ ਸਮਾਂ ਵੀ ਓਨਾ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ ਬੂਟਾ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸੋ ਵੀ ਨਾ ਅਸੀਂ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਪੁੱਜੇ ਸਾਡੇ ਅੱਜ ਦੇ ਚੀਫ ਗੈਸਟ ਜਥੇਦਾਰ ਤੀਰਥ ਸਿੰਘ ਜੀ ਵਾਲਾ ਸਾਹਿਬ ਕਰਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਉੱਪਲ ਸਾਹਿਬ ਸਾਰੇ ਸਮਰਾਜ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸਾਰੇ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਤੌਰ ਤੇ ਸਨਮਾਨ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਪੂਰੇ ਪਿੰਡ ਵਾਸੀ ਲੋਹੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਸਰਦਾਰ ਹਰਬੰਸ ਸਿੰਘ ਜੀ ਚੇਅਰਮੈਨ ਸਾਹਿਬ ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਿਮਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਭੋਲਾ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਯਾਦਗਾਰੀ ਤਸਵੀਰ ਅੱਜ ਦੇ ਹਸੀਰ ਪਲ ਔਰ ਇਸ ਤੋਂ ਉਪਰੰਤ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਚ ਬਹੁਤ ਹੀ ਤਕੜਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਭਲੂਰ ਦੀ ਟੀਮ ਹੈ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਮੋਗਾ ਗਗੜੇ ਦੀ ਟੀਮ ਹੈ ਮੈਚ ਬਹੁਤ ਤਕੜਾ ਹੈ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਆਓ ਆਪਾਂ ਦੇਖਾਂਗੇ ਕਿ ਡਾਂਗ ਉੱਤੇ ਡੇਰਾ ਜੱਟ ਦਾ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਝੂਠ ਨਾ ਜਾਣੇ ਕੁੰਡੀਆਂ ਦੇ ਸਿੰਘ ਫਸ ਕੇ ਕੋਈ ਨਿਕਰੂ ਬਣੇਵੇ ਖਾਣੇ ਕੱਲੀ ਕੱਲੀ ਕਬੱਡੀ ਦਾ ਦਰਸ਼ਕ ਵੀਰੋ ਨੇ ਸਵਾਦ ਲੈਣਗੇ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਕੱਲੇ ਮੈਚ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ ਵਰਜੀ ਮੈਚ ਜਦੇ ਗਰਾਊਂਡ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸਕੋਰ ਵੀਰ ਟੀਮਾਂ ਨੋਟ ਕਰਨਗੇ ਦਰਸ਼ਕ ਵੀਰ ਵੀ ਟੀਮਾਂ ਨੋਟ ਕਰਨਗੇ ਵੀ ਭਲੂਰ ਪਿੰਡ ਦੀ ਟੀਮ ਹੈ ਇਹ ਪਿੰਡ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਹੈ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਚੜ੍ਹਦੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਸਕੂਲ ਦੀ ਬਿਲਡਿੰਗ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਇਸ ਪਾਸੇ ਟੀਮ ਭਾਗਪੁਰ ਗਗੜੇ ਦੀ ਹੈ ਪਹਿਲੀ ਰੇਡ ਅਰਸ਼ੀ ਨੇ ਪਾਈ ਹੈ ਲਓ ਭਲੂਰ ਪਿੰਡ ਦਾ ਹਜੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸਮਾਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਿਹਾ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਹੂਟਰ ਵਾਲਾ ਵੀਰ ਹੂਟਰ ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਆ ਜਾਣ ਵੀਰ ਮੇਰੇ ਬਸ ਜੀ ਆ ਰਹੇ ਹੈ ਮਾਈਕ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਮਾਈਕ ਹੈ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਕਹੇ ਪਾਸੇ ਹੋ ਕੇ ਮੈਚ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾ ਲਓ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਪਾਸੇ ਬਾਈ ਰੈਫਰੀ ਸਮਾਨ ਬਸ ਜੀ ਮੈਚ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਪਲੀਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲੀ ਰੇਡ ਪੈਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਸੋ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗੇ ਜਿਹੜੇ ਮਾਈਕ ਹੈ ਇਹ ਸਾਰੇ ਹੀ ਆਫ ਕਰ ਲਓ ਸਿਰਫ ਸੁਨੇਹਰ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਅਸੀਂ ਦੋਨੋਂ ਇੱਧਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਮੈਂਟਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜਾਂਗੇ ਲਓ ਪਹਿਲੀ ਰੇਡ
इस मुकाबले की अरशी भलूर पिंड का खेड मैदान के अंदर टेक धरती मां मथा ऐसम कबड्डी पा रहे है कि सच्चे दिल ना बनता जेड़ा पुत ग्राउंडा का घाट रहे ना रिजकां दी मी मैदान दे विच किसे नूं जाण दी अज आग्या ना दित्ती जावे अरशी कमेंट्री दे बिना पहला डेढ़ पॉइंट अपनी टीम दे हिस्से जोड़ चुके है गोलू गगड़े पिंड दी धरती दा समंदर दे कद दे विच आए समय गलीजा कौन मैदान दे विच ही होयो सारे सिक्योरिटी वाले ते पासे आसो किसे बंदे नूं एंटर नहीं होण देणा आ खड़ारी दा पिंड कहंदे वांदर डोड़ जिला मोगा ही पैंदा है सोना है मेदर भलूर का भाणजा भी है मेरे वीरियो जिहड़ा हुण दफा नहीं ला सकिया अंक ताबी दे हिस्से है दो बार धरती मां नूं नमस्कार कीती है इक ते कीपा कहंदे वदरी दा मशहूर है इक सत्तो वालिया मशहूर है आ इक कीपा भलूर दी धरती दा जिहड़ा ऐसमे कबड्डी पा रहे है चौहां जाफियां दे विच हुण देखदे है वी फौजी फैसले कर रहे है वी टैक्निकल पॉइंट जिहड़ा इक कीपा भलूर या अपनी टीम दे वास्ते बहुत ही तगड़ा पॉइंट जोड़दा होया लखा धर्मकोट दी धरती दा ते चरण सनेर जी इस खिलाड़ी बारे गल ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀ ਕਰਨਗੇ ਲਓ ਇਸ ਤੋਂ ਅਗਲੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਦੇ ਲਈ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪੁਰਾਣੇ ਵਾਲਾ ਬਰਸੇ ਮਾਰੂ ਕੇ ਗਿੱਲ ਇਹ ਟੀਮਾਂ ਜਲਦੀ ਤੋਂ ਜਲਦੀ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਲਾਗੇ ਆ ਜਾਣ ਧਰਮਕੋਟ ਦੇ ਲਖੇ ਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਹਿਲਕਾ ਮਚਾਇਆ ਹੋਇਆ ਤੇ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਤੋਤਾ ਭਲੂਰ ਪਿੰਡ ਦਾ ਨਹੀਂ ਡੱਕ ਸਕਿਆ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਟਰਾਈ ਨੌਜਵਾਨ ਦੇ ਅਗਲੀ ਕਬੱਡੀ ਅਰਸ਼ ਨੌਜਵਾਨ ਦੀ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖਾਂਗੇ ਕਿ ਜੇ ਖੇਡਣੀ ਹੋਵੇ ਕਬੱਡੀ ਤੇ ਦੁੱਧ ਡੈਰੀ ਨਹੀਂ ਪਾਈਦਾ फिर ਉਹ ਬਾਗ ਦੀਆਂ ਰਾਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦਾ ਨਿਗਰ ਜਾਈਦਾ ਸਹਿਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਜੇਤ ਤੇ ਹੜ ਦੀਆਂ ਧੁੱਪਾਂ ਦੀ ਆ ਉਸ ਸਾਹਮਣੇ ਦੇਖੀ ਕਾਟ ਮਿੱਤਰੋ ਐਨਾ ਬਣਨਾ ਨਹੀਂ ਸੌਖਾ ਹੁੰਦਾ ਕਬੱਡੀ ਦਾ ਸਟਾਰ ਮਿੱਤਰੋ ਐਨਾ ਬਣਨਾ ਨਹੀਂ ਸੌਖਾ ਹੁੰਦਾ ਕਬੱਡੀ ਦਾ ਸਟਾਰ ਮਿੱਤਰੋ ਬਸੰਤ ਸਿਆ ਆ ਮੁੰਡੇ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ 2012 ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੰਝਾਂ ਬਲੇ ਦੇ ਕਬੱਡੀ ਕੱਪ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਜਿੱਤਿਆ ਇਸ ਗੱਭਰੂ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਫਰੰਦੀ ਭਲੂਰੀਆ ਫੇਰ ਕਬੱਡੀ ਪਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਜ ਚੁੱਕੇ ਹੈ ਕਿ ਲੰਮੀ ਉਮਰ ਜਿਉਣ ਪੰਜਾਬੀ ਛੱਡ ਕੇ ਨਸ਼ਿਆਂ ਨੂੰ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣ ਸਦਾ ਦਿਲੋਂ ਇਹ ਪਿਆਰ ਕਬੱਡੀ ਨੂੰ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਮੈਂ ਖੇਡ ਪ੍ਰਮੋਟਰ ਵੀਰਾਂ ਤੋਂ ਸੱਤ ਸਮੁੰਦਰੋਂ ਲੈ ਕੇ ਨੇ ਜੋ ਪਾਰ ਕਬੱਡੀ ਨੂੰ ਇੰਟਰਨੈਟ ਤੇ ਟੀਵੀ ਚੈਨਲਾਂ ਤੇ ਮੈਚ ਵੀ ਚੱਲਦੇ ਰਹਿਣ ਰੀਝਾਂ ਲਾਲਾ ਦੇਂਦਾ ਰਹਿ ਸੰਸਾਰ ਕਬੱਡੀ ਨੂੰ ਵਧਾਉਣ ਵਾਲਿਆ ਹੋ ਜੇ ਰਹਿਤ ਜਵਾਨੀ ਨਸ਼ਿਆਂ ਤੋਂ ਖਿਡਾਰੀ ਦਿੰਦੇ ਰਹਿਣ ਸਦਾ ਸਤਿਕਾਰ ਕਬੱਡੀ ਨੂੰ ਖਿਡਾਰੀ ਦਿੰਦੇ ਰਹਿਣ ਸਦਾ ਸਤਿਕਾਰ ਕਬੱਡੀ ਨੂੰ जो फाइनल मुकाबला हो चुका है 63 किलो वाली टीमां आपका इनाम है जिहड़ा स्टेज दे अगों आण के कमेटी मैंबरां तों प्राप्त कर लैण जी दुबारा फिर बेनती की जाती है 63 किलो वाली टीमां फाइनल दियां जो हैगियां वो आपके नाम स्टेज दे अगों आण के साडे प्रबंधक वीरां कोलों प्राप्त कर लैण दुबारा बेनती ना करनी पवे 63 किलो वाली टीमां नूं ਬਾਬਾ ਤੇ ਇਨਾਮ ਅਤੇ ਟਰਾਫੀ ਸਟੇਜ ਦੇ ਦਵਾਨ ਕੇ ਲੈ ਜਾਓ ਜੀ ਬਾਬਾ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਆ ਸਾਡੇ ਗੁਰਦੇਵ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਦੱਸਤਾ ਵੀ 63 ਕਿਲੋ ਭਾਰ ਦੀਆਂ ਟੀਮਾਂ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਲੈ ਲੈਣ ਇਧਰ ਅਰਸ਼ੀ ਆ ਭਲੂਰ ਪਿੰਡ ਦਾ ਜੋ ਪੁਆਇੰਟ ਲੈ ਕੇ ਵਾਪਸ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੇ ਲਈ ਮੁੜਿਆ ਗੁਰਚਰਨ ਸਿਆ ਡੁੱਬਣ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਕਦੇ ਤਰਿਆ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਕਾਰ ਸਿੰਘ ਵਾਲਾ ਤੋਂ ਤਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸਰਪੰਚ ਜੋ ਪਿੰਡ ਸੱਦਾ ਸਿੰਘ ਵਾਲਾ ਵਿਖੇ ਆਏ ਹੋਏ ਆ जी आया भाई जी 63 किलो की टीम प्रबंधकों के नाल कार संघ वाले वाले सरपंच इनाम देंगे जी हेलो हेलो चमकौर सिंह दे पिंड दी टीम हां जी भोला सिंह भाई जी भोला सिंह सरपंच पिंड मेसरी संधुआ तो ओ भाई जी स्टेज दे उत्ते आ जाओ अंग्रेज सिंह आरती दे कोले भोला सिंह सरपंच रूप गल कलां दा स्टेज दे अगे आ जावे ओ दा मान सम्मान कीता जाणा है ਲਾਓ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਂਦੀ ਹੋਈ ਕਬੱਡੀ ਉਰੇ ਨੂੰ ਆ ਜਾ ਉਰੇ ਨੂੰ ਮਾੜਾ ਫਲਕਾਰ ਨਾ ਉਰੇ ਨੂੰ ਆ ਜਾ ਬਈ ਤੇਰੇ ਮਗਰ ਖਿਡਾਰੀ ਆ ਉਹ ਗੇਲਿਆ
ਅੱਜ ਤੈਥੋਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਮੌਜਾਂ ਲੈ ਗਿਆ ਬਠਿੰਡੇ ਵਾਲਾ ਭੋਲਾ ਤੇ ਅਸਾਂ ਤੇਰੀ ਤੋਰ ਦੇਖਣੀ ਲੋਕਾਂ ਦੇਖਣਾ ਵਿਸਾਖੀ ਵਾਲਾ ਮੇਲਾ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਫਿਰ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਘੱਟ ਰਹਾ ਵਾਂ ਉਹ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਗੁਰਮੇਲ ਸੇ ਹੈ ਦਸ ਕਦਨ ਤੂੰ ਤਿਆਰੀ ਫੜ ਲਾ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਨਜ਼ਾਰਾ ਹੀ ਵੱਖਰਾ ਬਣ ਜਾਣਾ ਹੈ ਹਾਂ ਵੱਖਰੀ ਗੱਲ ਬਣ ਜਾਣੀ ਹੈ ਲਓ ਸਾਹਮਣੇ ਗਗੜੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਐਸ਼ਵੇ ਗੋਲੂ ਕਬੱਡੀ ਪਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉਧਰ ਵੇਖਦੇ ਆ ਵੀ ਕੀ ਫੈਸਲੇ ਹੈ ਬਾਂਦਰ ਡੋੜੀਆ ਸੋਨਾ ਤੇ ਸੰਦੀਪ ਤੇ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਦੋ ਸਕੇ ਭਰਾ ਖੇਡਦੇ ਮੇਰੇ ਵੀਰਿਓ ਕੀਪਾ ਤੇ ਤੋਤਾ ਭਲੂਰ ਵਾਲਾ ਇਹ ਜਾਫੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਇੱਕ ਕੀਪਾ ਰੇਡਾ ਪਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਡੁੱਬਣ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਕਦੇ ਤਰਿਆ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਲੋਭੀ ਲਾਲਚੀ ਦੇਸ਼ ਲਈ ਕਦੇ ਮਰਿਆ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਪੈਰ ਚ ਕੰਡਾ ਲੱਗਣ ਤੇ ਪੀਂਦੇ ਹਲਦੀ ਦੁੱਧ ਚ ਪਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕਬੱਡੀ ਖੇਡਣੀ ਬੱਚੋ ਆਣੀਆਂ ਵਿੱਚ ਮੈਦਾਨਾਂ ਆ ਕੇ ਲਓ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਰਸ਼ੀ ਹੈ ਇਧਰ ਬਿੱਲਾ ਹੈ ਗਗੜੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਇੱਕ ਭਿੰਡਰਾਂ ਦਾ ਬਿੱਲਾ ਬੜਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਰਿਹਾ ਇੱਕ ਜਲਾਲ ਦੀਵਾਲ ਦਾ ਬਿੱਲਾ ਬੜਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੈ ਲਓ ਸਾਹਮਣੇ ਅਰਸ਼ੀ ਭਲੂਰ ਪਿੰਡ ਦਾ ਪੁਆਇੰਟ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਤਕੜਾ ਪੁਆਇੰਟ ਜੋ ਜੋੜ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ ਧਰਮ ਕੋਟੀਆਂ ਲੱਖਾਂ ਪੂੰਜਿਆ ਪਸੀਨਾ ਤਾਣਤਾ ਸੀਨਾ ਹੱਟ ਕੇ ਸ਼ਕੀਨਾ ਜਾਫੀ ਪਿੱਛੇ ਨੂੰ ਹਟੇ ਹੈ ਇੱਕ ਕੰਨੀ ਤੇ ਕੰਨ ਵੀ ਕੀਪਾ ਭਲੂਰ ਪਿੰਡ ਦਾ ਨਾਲ ਤੋਤਾ ਲਓ ਤੋਤਿਆ ਮਨ ਮੋਤਿਆ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਤੋਤਾ ਹੈ ਔਰ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਲੱਖਾਂ ਪੁਆਇੰਟ ਲੱਗਣਾ ਭਾਈ ਲੌਸ ਕਰਦੀ ਅਗਲੀਆਂ ਟੀਮਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਤਿਆਰ ਨੇ ਜੀ ਬਾਹਰਲੇ ਪਾਸੇ ਟੀਮਾਂ ਪੁਰਾਣੇ ਵਾਲਾ ਵਰਸੇ ਬਾੜੂ ਕੇ ਗਿੱਲ ਇਹਨਾਂ ਟੀਮਾਂ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਇਸ ਤੋਂ ਅਗਲਾ ਮੈਚ ਖੇਡਿਆ ਜਾਣਾ ਹੈ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਰ ਜਾਫੀ ਹੈ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਕਾਕੇ ਨੇ ਵੀ ਕਬੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਖਰੀ ਪਹਿਚਾਣ ਬਣਾਈ ਹੋਈ ਹੈ ਪੁਆਇੰਟ ਧਾਵੀ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਆ ਵੀ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਗੋਲੂ ਪਾ ਕਬੱਡੀ ਪਹਿਲੇ ਪਿਤਾ ਨੇ ਕਬੱਡੀ ਖੇਡੀ ਹੈ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਸੇਵਾ ਵੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਅੱਜ ਸਪੁੱਤਰ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਖੇਡ ਮੇਲਿਆਂ ਦਾ ਹੀਰੋ ਖਿਡਾਰੀ ਬਣ ਗਿਆ ਸਾਹਮਣੇ ਦੇਖਿਆ ਜਿਹੜੇ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਈ ਹੋਈ ਕਬੱਡੀ ਕੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਇਹ ਖੂਨ ਪਸੀਨਾ ਇੱਕ ਇੱਥੇ ਕਹਿੰਦੇ ਭਿੰਡਾ ਧਾਵੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਫੀ ਤਾੜੀ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦੀ ਨੀ ਇੰਨੀ ਸੌਖੀ ਸੋਨੇ ਤੇ ਤਾਕਤ ਗਿੱਟਿਆਂ ਤੱਕ ਫਿਰ ਜਾਏ ਨਾ ਪੀ 30 ਸਕਿੰਟ ਵਿੱਚ ਨੰਬਰ ਲਿਆ ਕੇ ਫਿਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪੜਤੇ ਮਾਰ ਥਾਪੀ ਫਿਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪੜਤੇ ਮਾਰ ਥਾਪੀ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਤਾੜੀਆਂ ਮਾਰ ਦੇ ਦੋ ਸਾਡੀ ਮੰਦ ਲਈ ਜੇ ਮੈਚ ਵਧੀਆ ਲੱਗਦਾ ਤੇ ਅਗਲੀ ਕਬੱਡੀ ਸਾਹਮਣੇ ਵਾਹ ਜੀ ਮਿੱਤਰਾਂ ਚ ਖੜਕ ਪਈ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਆਪਾਂ ਵੇਖਾਂਗੇ ਵੀ ਅਰਸ਼ੀ ਹੈ ਭਲੂਰ ਪਿੰਡ ਦਾ ਤਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸੇਬੀ ਸਰਪੰਚ ਨੇ ਪਿੰਡ ਕਾਨ ਸਿੰਘ ਵਾਲੇ ਤੋਂ ਔਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਮਾਨ ਸਨਮਾਨ ਬੋਲਾ ਤੋਂ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਭੇਜਦੇ ਆਪਾਂ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਕਾਕਾ ਔਰ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਅਰਸ਼ੀ ਭਲੂਰੀਆ ਪੁਆਇੰਟ ਲੈ ਕੇ ਵਾਪਸ ਜਾਂਦਾ ਹੋਇਆ ਜਿਹੜੀ ਖੇਡ ਦਾ ਯਾਰੋ ਸੀ ਮੁੱਲ ਕੌਡੀ ਉਹ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਤੇ ਲੱਖਾਂ ਨੂੰ ਪਾਰ ਕਰ ਗਈ ਜਿਹੜੇ ਖਿਡਾਰੀ ਸੀ ਤਰਸਦੇ ਸਾਈਕਲਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਹਿੰਗੀਆਂ ਗੱਡੀਆਂ ਤੇ ਜਹਾਜ਼ਾਂ ਤੇ ਸਵਾਰ ਕਰ ਗਈ ਓਲੰਪਿਕ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਵੀ ਕਦੇ ਜ਼ਰੂਰ ਆਉਂ ਬਾਕੀ ਖੇਡਾਂ ਨਾਲ ਕਬੱਡੀ ਇਕਰਾਰ ਕਰ ਗਈ ਜੀ ਜਾਨ ਨਾਲ ਖੇਡਣ ਜੋ ਭਦੌੜ ਵਾਲਿਆ ਕਬੱਡੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੇੜਾ ਹੈ ਪਾਰ ਕਰ ਗਈ ਲਓ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਧਰਮ ਕੋਟੀਆਂ ਲੱਖਾਂ ਮੇਰੇ ਵੀਰਿਓ ਔਰ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਤੋਤਾ ਭਲੂਰ ਪਿੰਡ ਦਾ ਮੇਜਰ ਦਾ ਪਿੰਡੂ ਹੈ ਗੁਰਚਰਨ ਸਿੰਘ ਹੈ ਔਰ ਅੰਕ ਲੱਖੇ ਦੇ ਖਾਤੇ ਹੈ ਔਰ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਕੀਪਾ ਭਲੂਰੀਆ ਇਸ ਸਮੇਂ ਕਬੱਡੀ ਪਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਧ ਚੁੱਕੇ ਹੈ ਵਾਹ ਫੜਕ ਦੇ ਡੌਲੇ ਪੈਣ ਪੱਟਾਂ ਉੱਤੇ ਘੁੱਗੀਆਂ ਸਾਨਾਂ ਵਾਲੇ ਭੇੜ ਵਿੱਚ ਤਾਕਤਾਂ ਨੇ ਗੁੱਜੀਆਂ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਬਿੱਲਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਸਖਤ ਨਹੀਂ ਰੀਸਾ ਹੋ ਗਈ ਬੱਲੇ ਬੱਲੇ ਵੱਜ ਗਈਆਂ ਤਾੜੀਆਂ ਇੱਧਰ ਉੱਡੀ ਤੂੜ ਪੈ ਗਿਆ ਜੂੜ ਦਿੱਤਾ ਨੂੜ ਵਾਹ ਓਏ ਬਿੱਲਿਆ ਵਾਹ ਓਏ ਬਿੱਲਿਆ ਅੰਕ ਬਿੱਲੇ ਨੇ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਜੋੜ ਦਿੱਤਾ ਅਗਲੀ ਮਾਈਕ ਤੇ ਗੱਲ ਗੁਰਚਰਨ ਸਨੇਰ ਜੀ ਸਾਂਝੀ ਕਰਨਗੇ ਆ ਵੀ ਰਾਜਵਾਨਾ ਹੋਰ ਪੱਤਰਾ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗਣਾ ਹੈ ਹੈਲੋ ਚਮਕੌਰ ਭੂਰ ਵਾਲਾ ਕਿੱਧਰ ਭੱਜ ਗਿਆ ਯਾਰ ਉਹਦੇ ਪਿੰਡ ਦੀ ਟੀਮ ਖੇਡਦੀ ਆ ਆ ਵੀ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਪਾ ਹੁਣ ਕਬੱਡੀ ਦਰਸ਼ਕ ਗਿੱਲਿਆ ਪੱਬਾਂ ਪਾੜੋ ਗਏ ਹੈ ਕਿ ਕੱਲੀ ਕੱਲੀ ਕਬੱਡੀ ਲੱਖ ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਲੱਖ ਲੱਖ ਦੀ ਕੌਡੀ ਤੇ ਜੱਫਾ ਕੱਲੇ ਕੱਲੇ ਦਾ ਕੋਈ ਫੁੱਲ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ ਕਾਰਤੂਸ ਚੱਲੇ ਦਾ ਲੱਖੇ ਦੀ ਕਬੱਡੀ ਹੈ ਸੋਨਿਆ ਸਵਾਦ ਆਜੂ ਪੁੱਤ ਜੇ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ ਫੜਨਾ ਤਾਂ ਜਾਂ ਫਿਰ ਕੀਪੇ ਨੂੰ ਕਹਦੇ ਲਓ ਸਾਹਮਣੇ ਬੱਲੇ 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 ਹੋ ਗਈ ਮਿੱਤਰੋ ਵਾਹ ਲੱਖਿਆ ਧਰਮ
वाह लखिया मुकाबले भलूर दे साढ़े नौ गगड़े दे ग्यारह ताड़िया मार दो कमरी दोहां टीमों के लिए जे पॉइंट इधर हो जाता तो बूटा सिंह इन्होंने जित जाना ही है ये तो समय की गल है तेजिंदर सिंह जी सेपी शर्मा साहब एक सौ रुपया लखे मान भेजते ने तेजिंदर सिंह जी सरपंच साहब आओ जी अगलिया टीम दर्शक पापा भार हो गए ने कहते भी मित्रा च खड़क पी जरा सुन के जाई दिलदारा गल जिदा साढ़े वीर ने पहले की है आप ही खाई पिंड वाले एक पासे पुराने वाला दूसरे पासे माणू के गिल है कल कला वर्सेज मालक यह भी टीम वेटिंग रूम आ जाओ कल कला मालक दीआं टीमां नूं बेनती करांगे आओ खेड मैदान दे विच मैच शुरू करांगे आप भी नौजवाना मैच शुरू करिए करम सिंह जी सदे वाला पिंड है मैच प्ले कर जा रहे खेड मैदान आए हुए दर्शक भीर का धन्यवाद करा राजी वर्गे वीर शीरा पूजा हुआ अनेक मेरी जिंदगी दे परम मित्र पूजे हुए मैं सब का धन्यवाद करांगा जिन्हें पिंडां दे विचों दर्शक वीर बच्चे पिता समान बुजुर्ग नौजवान वीर पंच सरपंच पूजे है सब का आप इतने पूजन से निघा स्वागत करांगे वेलकम कहांगे खेड मैदान मैच शुरू हो जा रहा है आओ जी टास की जाए तरवसिया नोट कर लै इन पासे गुरमीत सिंह खिंच तैयारी हो नौजवान एक पासे देखा गोड़ खेड मैदान पुराने वाला पिंड है दूसरे पासे माणू के मैं बेनती करांगा मक्खण सिंह जी गिल साहब मूव स्प्रे की जरूरत लैके आए जे बहुत प्यारी शख्सियत है बड़ा माण पंजाबी मां बोलां तो कर रहे ने सरदार मक्खण सिंह जी गिल साहब उत्थे सरदार बूटा सिंह जी कौमी मीत प्रधान ने उन्हां वल्लों बड़े पंजाबी मां बोलां तो माण कीते जा रहे है उन्हां दा भी आपां विशेष धन्नवाद करांगे तरमसिया पासे नोट कर लैओ वीरा मानू के गिल का बूटा कहते भी दुनिया के तहलका मचाया हुआ नौजवान ने जिदा सद्दा सिंह वाले के बूटे की खेड के चर्चे है उस तरह सामने पहली कबड्डी खेड मैदान अंग्रेज सिंह गेजी ने पा दी है उड़ान भर दी है सामने खेड मैदान एक पास आ भी मुंडा बूटा सामने खेड मैदान बलकरण सिंह बल्ले बल्ले होगी मित्रों खेड मैदान सामने गड्डा हो चुके हैं इकबाल सिंह मद्दो के वाले फैसले करते रहे कि पॉइंट इस नौजवान बूटे का आप ही खाई वाले कबड्डी खाई वाले दो भरा कबड्डी खेलते मक्खण सिंह सामने देख हुण दूसरे पासे पुराने वाले दे दो वीर कबड्डी खेलते हैं एक गुरमीत है दूसरे पासे निका ते जसवीर सिंह बठिंडे वाला फैसला करता है कि पॉइंट धावी के हिस्से दे विच है गल कर भी बसंत सिंह आ मुंडे प्रीतम दी सिक्की भी कैम है इस खिलाड़ी दी लो प्रीतम सिंह टेक धरती मां मथा इस समय चिट्टा रुमाल बनया गुंदिया शरीर एटी सिफत करा इधर मानू के गिल पिंड दा लखा पूरी कोशिश कर रहे हैं पर इकबाल सिंह जी फैसले करते हैं भी अंक जरा धाबी के हिस्से है अंक जरा रिटर के हिस्से है लो मनप्रीत सिंह मानू के गिल पिंड है जिथों के साडे भीम होने वे प्रमोटर ने वह भी साड़ी जिंदगी के बहुत प्यारे दोस्त है लो सामने मानू के गिल अमरजीत गीतकार का पिंड है उधर गोरा पूरी कोशिश कर रहा है पर मनप्रीत सिंह पॉइंट अपनी टीम के वास्ते छोड़ चुके हैं लो जेजी इस समय पुराने वाली अगली कबड्डी पाँदा हो खेड मैदान जेकर शेर बना दौले मोटे कर ला तू
जे सटार कहाउना हथा नू पक्के कर ले तू एक पासे घोड़ा जत्या इस खिलाड़ी ने 70 किलो भार दे विच ए आ बूटा मेरे वीरो मारो ताड़ियां बूटे मानू क्या वास्ते ए नौजवान ने दूजा टच कीता ते दूजा जफा लाके अंक अपनी टीम दे हिस्से जोड़ दता है इधर खाई पिंडा है पत्तों कोले खाई सुनी दी नाल सुनी दा दीना तय मन मोलिया वे कौटी दिया शकीना तय मन मोलिया वे ए दीप खाई पिंडा पॉइंट अपने टीम वास्ते जोड़ चुके हैं जी सिंह जी मेंबर काफी मान सम्मान बोलना तो खुश होके भेजते हैं और साडे बलवंत सिंह जी नंबरदार साहब उन्हां वल्लों भी काफी मान सम्मान है बहुत बहुत धन्यवाद है इधर प्रीतम सिंह सिक्खी भी कायम है हुण देखदे हां भी सिंह मारते ठोकर तख्तां ताजा नू ना फड़ कमलिए ना फड़ उड़दियां बाजा नू सिंह मारते ठोकर तख्तां ताजा नू सिंह पॉइंट लैके वापस और अगली मग ते गल गुरचरण सनेर जी लव सबरे खेल मैदान विच मनप्रीत सिंह दी पैंदी होई कबड्डी है गुरप्रीत सिंह सामने नौजवान दा शरीर देख मेरे किन्ना करंट करदा एक पासे प्राणी बालिया लव सबरे खेल मैदान दे विच आओ सबरे लगया होया जफा कि लग गया जफा ते धावी गया डकया चढ़ जांदा नशा जिन्ना सारा कुछ तकिया चढ़ जांदा नशा जिन्ना सारा कुछ तकिया लव सामने प्रीतम सिंह दी पैंदी होई कबड्डी है एक कहंदे भी शमशपुरिया मशहूर है दूसरे पासे फिर हां वाह ओ सोणिया ए आ प्रीतम सिंह बाबा अवतार सिंह जी ए मुंडे दा मान करना पर किथे गुरवेल सिंह संधू ट्रेनिंग वाले उथे गुरवेल सिंह खुश है नाल बूटा सिंह जी पूरे खुश ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਮੈਚ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਲਓ ਸਾਹਮਣੇ ਗੱਡਾ ਡਿੰਗਾ ਤੇ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਪਰ ਸਾਹਮਣੇ ਭੈਣੀ ਪਿੰਡ ਵਾਲਾ ਸੱਚੀ ਬੋਲੀ ਬੋਲਿਆ ਕਿ ਦੋ ਜਾਣਿਆਂ ਵਿੱਚ ਮਾੜ ਹੁੰਦਾ ਖਾਨਾ ਅੜਿਆ ਤੀਜੇ ਦਾ ਦੋ ਜਾਣਿਆਂ ਵਿੱਚ ਮਾੜਾ ਹੁੰਦਾ ਖਾਨਾ ਅੜਿਆ ਤੀਜੇ ਦਾ ਕਬੱਡੀ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਦੀ ਹੈ ਗੱਲ ਬਸੰਤ ਸਿਆ ਇਸ ਮੁੰਡੇ ਨੇ ਕੈਨੇਡਾ ਵੀ ਖੇਡਿਆ ਵੈਨਕੂਵਰ ਵੀ ਖੇਡਿਆ ਟ੍ਰਾਂਟੋ ਵੀ ਖੇਡਿਆ ਲਓ ਸਾਹਮਣੇ ਬੂਟਾ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਪਰ ਪੁਆਇੰਟ ਧਾਵੀ ਦਾ ਆ ਮੁੰਡੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੋ ਭਲਵਾਨ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਦੀ ਕਰਦੇ ਹੈ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਵਾਲੀ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰਾ ਦੋਸਤ ਹੈ ਜਿਨੇ ਕਬੱਡੀ ਦਾ ਗੀਤ ਗਾਇਆ ਤੇ ਰਾਤੋਂ ਰਾਤ ਸਟਾਰ ਬਣਿਆ ਲਓ ਸਾਹਮਣੇ ਦੀਪ ਤੇ ਗੁਰਮੀਤ ਲਓ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਦੀਪ ਖਾਈ ਪਿੰਡ ਦਾ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਹੱਸਦਾ ਹਸਾਉਂਦਾ ਗੁੱਡੂ ਸਿੱਧਵਾ ਵਾਲੇ ਦੇ ਅੱਖਰ ਵਾਂਗੂ ਗੁਰਦੇਵ ਸਿਆ ਕਿ ਐਵੇਂ ਹੱਸ ਕੇ ਨਾ ਲੰਘਿਆ ਕਰਵੇ ਸਾਨੂੰ ਇਸ਼ਕ ਹੋ ਗਿਆ ਐਵੇਂ ਹੱਸ ਕੇ ਨਾ ਲੰਘਿਆ ਕਰਵੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਬੱਡੀ ਨਾਲ ਇਸ਼ਕ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਬੱਡੀ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੈ ਲਓ ਸਾਹਮਣੇ ਸਿੱਖ ਸਰਦਾਰ ਪ੍ਰੀਤਮ ਸਿੰਘ ਉਧਰ ਲੱਖੇ ਦੀ ਛਾਤੀ ਟੱਚ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਛਾਤੀ ਵਿੱਚ ਜ਼ੋਰ ਹੋਵੇ ਲੋਕੀ ਤਾਂ ਪੁੱਛਦੇ ਸਿਰਨਾਮਾ ਹਰਜੀਤ ਬਰਾੜ ਜਹੇ ਸਰਦਾਰ ਬਲਕਾਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸਰਪੰਚ ਮੰਗੇ ਵਾਲਾ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆਏ ਹੋਏ ਸੱਜਣਾ ਦਾ ਕਮੇਟੀ ਵੱਲੋਂ ਤੇ ਪਿੰਡ ਦੀ ਪੰਚਾਇਤ ਵੱਲੋਂ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਹੈ ਸਰਦਾਰ ਬਲਕਾਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸਰਪੰਚ ਮੰਗੇ ਵਾਲਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਿੰਡ ਸੱਤਾ ਸਿੰਘ ਵਾਲਾ ਵਿਖੇ ਪਹੁੰਚਣ ਤੇ ਜੀਓ ਆਇਆ ਆਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਬਾਈ ਜੀ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਸਾਡੇ ਨਗਰ ਵਿੱਚ ਆਉਣ ਤੇ ਸਰਦਾਰ ਬਲਕਾਰ ਸਿੰਘ ਸਰਪੰਚ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆਏ ਹੋਏ ਸਾਰੇ ਹੀ ਸਾਥੀ ਸੱਜਣ ਅਗਲੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਦੀਆਂ ਟੀਮਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਤਾਰਪੁਰ ਤਿਆਰ ਨੇ ਘੱਲ ਕਲਾ ਤੇ ਮਲਕ ਦਾ ਬਹੁਤ ਤਕੜਾ ਮੈਚ ਖੇਡਿਆ ਜਾਣਾ ਹੈ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਆਪਾਂ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖਾਂਗੇ ਭੈਣੀ ਪੀਣ ਵਾਲਾ ਫੈਸਲੇ ਕਰਦਾ ਹੈ ਬਿਲਕਮ ਵਾਲਿਆ ਬੈਟਰੀ ਚੇਂਜ ਕਰ ਲੈ ਜੇ ਕਰਨੀ ਤੇ ਪਰ ਸਾਊਂਡ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸੋਨਿਆ ਤੇ ਨਾਲ ਗਰਾਊਂਡ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਹੈ ਸੱਤਾ ਸਿੰਘ ਵਾਲੇ ਦਾ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਪਾਈ ਹੋਈ ਕਬੱਡੀ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਹੋਏ ਭਲਵਾਨ ਬਈ ਤਾਹੀ ਵੱਖਰੀ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਬਈ ਪਾਉਂਦੇ ਭੰਗੜਾ ਤੇ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜੋਰ ਮਿੱਤਰੋ ਹੈ ਨਹੀਂ ਰੰਗਲੇ ਪੰਜਾਬ ਜਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਮਿੱਤਰੋ ਹੈ ਨਹੀਂ ਰੰਗਲੇ ਪੰਜਾਬ ਜਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਮਿੱਤਰੋ ਕਬੱਡੀ ਦੀਪ ਦੀ ਹੈ ਆਓ ਸਾਹਮਣੇ ਦੇਖਾਂਗੇ ਇੱਕ ਦੀਪ ਤੇ ਦੂਜਾ ਗੁਰਮੀਤ ਹੈ ਔਰ ਸਰਦਾਰ ਜਗਤਾਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਬੇਟੇ ਬਲੈਂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਹੈ ਧਰਮ ਸਿੰਘ ਦੇ ਵੀਰ ਸਿੱਧਾ ਪ੍ਰਸ
सार देख रहे हैं आपां उन्हां दा वी धन्नवाद करांगे। तरमसिया केड़ी जेतू है दस दे इक वारी मानू के गल जी मानू के गल हां गेला भी खुश है कहिंदा भी मानू के गिल जित गए है। आओ जी अगलियां टीमां सेंटर लाइन ते मलक ते कल दा मैच शुरू होण जा रहा खेड मैदान दे विच मलक परसे कल दूसरे पासे सरपंच साहब तेजिंदर सिंह जी सरपंच साहब बड़े मान जड़े है। आओ प्रीतम सिंह जी तुहाडे लई कर गए है आपां धन्नवाद करांगे। आयो पंचा सरपंचा दा मैच शुरू करन जा रहे आपां खेड मैदान दे विच नाल ही अगलियां टाइयां पा दिओ जी। हेलो भाई जी अं चौथे राउंड दे सेमीफाइनल मैच खेडन लगे हां सेमीफाइनल हां टाइयां खेडन लगे हां खिडारी वीर भाई जी फेर ना कवे कोई साडे ना हेरा फेरी होगी जां अहीं कोले नहीं आए एक एक खिडारी आके साडे कोले भाई जी खड़ सकदा है। धन्नवाद करदे हां दो दो मिनट भी बहुत है भाई जी एक मिनट दे विच ही कढ देणगा आ जाओ मैच शुरू हो जा रहा है। एक पासे मालिक दी टीम है हिंदे मालिक वाले नु पूरी दुनिया जानती है ते दूसरे पासे सुख घाली जी पुजे होए है टोडा बारे वालिया मान करदा है आपां धन्नवाद करांगे। आजाद क्लब घल कलां दी टीम एक पासे आपां देखदे भी चढ़दे वाले पासे आ पंजाब दे खेड वेलिया दी जेतू टीम है दूसरे पासे बालक जिले लुधियाने दा पिंड है गेलिया टाइयां जल्दी कढ़िया जाण दर्शकां दे सामने साडे वीर मीतोड़ी बलैत दे विच बैठे जीतोड़ी इस कबड्डी दा लाइव तक रहा है आपां उहनां दा वी धन्नवाद करांगे जिन्हां वल्लों वड्डे मान 500 ਰੁਪਏ ਦੇ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲਾਂ ਤੋਂ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਆਏ ਆ। ਹਰਦਿਆਲ ਅੱਜ ਕਿਤੇ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਭੋਲਾ ਗ੍ਰੀਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਭਗਵਾਨ ਯੂਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਤੇ ਰੋਸ਼ਨ ਸਾਡਾ ਵੀਰ ਕਹਿੰਦੇ ਫਕਰਾਂ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਤੇ ਸੇਵਾ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਲੰਗਰਾਂ ਦੀ। ਮੈਚ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾ ਰਿਹਾ ਦੋ ਸੈਮੀ ਤੇ ਇੱਕ ਫਾਈਨਲ ਬੋਟਾ ਸਿੰਘ ਜੀ ਅਜੇ ਤਿੰਨ ਮੈਚ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ ਹੋਰ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੱਲੀ ਕੱਲੀ ਕਬੱਡੀ ਲੱਖ ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦੀ ਪੈਣੀ ਜੁਗਤਾਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਉਹ ਵੀ ਆਪਾਂ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਕਰਨੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਦਰਸ਼ਕ ਸਾਰੇ ਰਜੇਵੇ ਰੱਦ ਕਰਕੇ ਆਏ ਆ ਮਡੀਲਾ ਵਾਲੇ ਸਾਡੇ ਵੀਰ ਬੀਤੇੜੇ ਜਿੱਤੇੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਸਿੱਧਾ ਲਾਈਵ ਤੱਕਦੇ ਆ ਬਲਕਰਨ ਸਿੰਘ ਖੋਸ਼ ਆ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਲੈ ਸਾਹਮਣੇ ਕਬੱਡੀ ਗਗਨ ਦੀ ਦੇਖ ਲੈ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਂ ਗਰਜਨ ਸਿੰਘ ਬਈ ਐਂਟਰੀਆਂ ਟਾਈਆਂ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਆ ਮਾਣੂ ਕੇ ਕਹਿਲਾ ਤੇ ਬਗੇਲਾ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿੱਤੂਗੀ ਉਹ ਗਗੜੇ ਦੇ ਨਾਲ ਖੇਡੂਗੀ ਸੈਮੀਫਾਈਨਲ ਮੈਚ ਹੈ ਇਹ ਪਹਿਲਾ ਸੈਮੀਫਾਈਨਲ ਮੈਚ ਵਾਜਦੀ ਦੇ ਦੀ ਬਾਈ ਮਾਨੂ ਕੇ ਗਿੱਲ ਵਰਸੇ ਬਗੇਲੇ ਵਾਲਾ ਪਹਿਲਾ ਸੈਮੀਫਾਈਨਲ ਮੈਚ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਮੰਗਲ ਵੇਰੇ ਵੀਰੋ ਲਓ ਸਾਹਮਣੇ ਤੁਹਾਡਾ ਚੇਤਾ ਖਿਡਾਰੀ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਗਗਨ ਬੱਲੇ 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 ਖਿੱਚ ਕੇ ਵੈਰੀਆ ਖਿੱਚ ਲੈ ਪਾਲੇ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਬਾਹ ਫੜ ਕੇ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਖਿੱਚ ਲੈ ਵੈਰੀਆ ਲੈ ਵੀ ਗੁਰਦੇਵ ਸਿੰਘ ਆ ਮੁੰਡੇ ਦੀ ਸਰੀਰ ਦੀ ਸਿਹਤ ਦੇਖ ਸਾਹਮਣੇ ਮੁੰਡੇ ਦਾ ਕਮਾਇਆ ਸਰੀਰ ਹੈ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਂਦੀ ਹੋਈ ਕਬੱਡੀ ਆ ਉਸ ਸਾਹਮਣੇ ਅਲਕੜੇ ਪਿੰਡ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਪੁਰਨਾਲੇ ਦਾ ਸਾਹਮਣੇ ਕਾਲੋਸ ਸਿੰਘ ਨਾਲੀ ਹੈ ਦਰਸ਼ਕ ਵੀਰੋ ਬਸ ਵੇਖੋ ਕੱਲਾਂ ਦੇ ਖਿਡਾਰੀ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਜੱਫੇ ਲਾਉਣਗੇ ਦੌਲਤ ਬਰਾ ਉੱਚਾ ਦੇ ਸਰਪੰਚ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਸਿੰਘ ਵੱਲੋਂ 100 ਰੁਪਇਆ ਹਰ ਜੱਫੇ ਦੇ ਨਾਮ ਦਿੱਤਾ ਜਾਊਗਾ ਕੱਲਾਂ ਦੇ ਖਿਡਾਰੀ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਜੱਫੇ ਲਾਉਣਗੇ अंबू जफा नहीं ला सकिया पॉइंट जिहड़ा धावी दे हिस्से है आ खिलाड़ी ने चार मोटरसाइकिल जिते पिछले सीजन दे विच थौली अलकड़िया दी धरती दा मेरे वीरियो इस वे कबड्डी पा रहे है एक पासे दुनिया दा सुपरस्टार कहंदे भी हिंदा मालक वाला पूरी कोशिश कर रहा है पर पॉइंट दौली अलकड़िया वाला अपनी टीम दे हिस्से जोड़ चुके हैं कि एक सीजन विच जित के 14 मोटरसाइकिल पिथो वाले शीरे ने लाती लैन वड्डी
शमशपुरिया सुल्तान भी किसी नालों घट है नी नौ मोटरसाइकिल दे जित्ती एक नैनो गड्डी खुशी बसंत नाम दौली है बलकरण उपल बड़े मान पंजाबी मां बोलना तो खुश होके कर रहा है एक पासे देखांगे दुनिया का आ भी सुपर स्टार कबड्डी का हीरो है नौजवान है दौलत सिंह पॉइंट लेके वापस मुड़ता होया दूसरे पासे शेर सिंह कबड्डी का भी शेर लाओ सामने कबड्डी पा रहा है एक पासे सरदार करम सिंह का पोता है दूसरे पासे मंगल है ते नाल सोना मेरे वीरियो खेड मैदान दे विच पूरी ताकत दे नाल इस गबरू दे नाल कहिंदे भी जकड़ पकड़ मजबूत करन दे लई पुज्या होया कबड्डी सामने दौली दी है एक पासे हैप्पी है बसंत आ तरीफ कर रही है जेड़ा कन्नी ते सामने लगा हुआ सामने देखांगे खेड मैदान दे विच इते फैसले पता लगना भाई पॉइंट जाफी हिंदे मलक रहे मार छाती तफा अंक अपने टीम दे हिस्से जोड़ दता है कि शरीर नचन लई पतला पतंग चाहिदा नाले हिलना तके ते अंग अंग चाहिदा गाउण लगना जे होवे सुरतान चाहिदी पर बच्चो आनिया कबड्डी लई जान चाहिदी जान दी खेड़ है जोर दी खेड़ है जोर दे नाल ना दिमाग दी गल है भी गगन कबड्डी पा रहा और दूसरे पासे सोना पूरी